शेख साहब ज्वाइन कर लिए हैं। शेख साहब शेख उनसे ही अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया व सय्यदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिही व सहाबीही अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन व अम्मा बाद। رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا। आज बरोज हफ्ता 4 जुलाई 2020 बमुताबिक 13 जिलकादा 1441 हिजरी आज हमारी चौथी जूम कॉन्फ्रेंस का आगाज करते हैं, जो आज हमारा दूसरा सेशन है। मज़ज़ो मोहतरम उलमा इकराम, प्यारे भाइयों और बहनों, फेसबुक और यूट्यूब व्यूवर्स, हम जद्दा दावा सेंटर अस्सलामा ममलकत सऊदी अरबिया की तरफ से चौथी जूम ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस में दिलो जान से इस्तकबाल करते हैं। इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने पर शुक्रिया अदा करते हैं। वी वेलकम टू ऑल स्कॉलर्स मुस्लिम ब्रदर्स एंड सिस्टर्स join fourth zoom online conference of Jeddah Dawa Center Assalama Saudi Arabia. Main Fazilat Sheikh Sheikh Abu Said Anayatur Rahman Usman Hafizullah se darkhast karta hu ke hamare Sheikh Fazilat Sheikh Dr. Muhammad Alias Azmi Umri Madani Hafizullah tashreef farma chuke hain। आप उनका तारफ पेश करें ताकि उनकी स्पीच का आगाज किया जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्हम्दलिल्लाह हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी कमा यनबगी लिजलाली वजहिही व अज़ीम सुल्तानी। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक व अनअम अला अब्दिका व रसूलिका नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। दीनी भाइयों, इस्लामी माँ और बहनों, दुनिया के किसी भी मुल्क में आप हों, हम आपको इस्लामी सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और आज की हमारी इस चौथी ऑनलाइन जूम कॉन्फ्रेंस में आप सबका हसीन इस्तकबाल है। हमारी दिली दुआएं कि अल्लाह आप सबको सेहत आफियत के साथ दीन ईमान पर रखते हुए हमेशा खुश और खुर्रम रखे। आज के हमारे सबसे पहले मुअज़्ज़ज़ मुकर्रर हैं डॉक्टर फजीलत शेख डॉक्टर मोहम्मद इलियास इब्न खलील अल रहमान अल आज़मी हफ़िज़हुल्लाह व रआह। दीनी भाइयों, आपका ताल्लुक जनूब हिंदुस्तान से है और आपकी इब्तिदाई तालीम उमराबाद के मदरसे मुहम्मदिया में हुई और उसके बाद आपने जामिया दारुस सलाम उमराबाद में
متوسطہ اور ثانویہ کی تعلیم پائی. اعلیٰ تعلیم کے لیے آپ مدینہ منورہ کی جامعہ اسلامیہ تشریف لے گئے اور وہاں آپ نے بکالیورس بھی کیا ہے کلیۃ الشریعہ سے, اور اسی طریقے سے یا لائسنس اس کو کہتے ہیں جامعہ اسلام میں. پھر اس کے بعد آپ نے ایم اے بھی کیا وہیں سے, اسی مدینہ یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری بھی حاصل کی. اس کے بعد پھر جامعہ دارالسلام عمر آباد میں اس وقت بحیثیت لیکچرر وہاں اپنی تدریسی خدمات انجام دے رہے ہیں. ماجسٹر اور دکترا میں آپ کے بڑے علمی موضوعات تھے, اور اس کے علاوہ آپ عربی, اردو, تمل زبانوں میں مہارت رکھتے ہیں, انگریزی زبان میں ماشاءاللہ اچھی طرح بول لیتے ہیں, اور آپ کی جو مصروفیات ہیں تدریس کے علاوہ جمعہ کے خطبے اور ہفتہ واری دروس مختلف کانفرنسوں میں, دینی کانفرنسوں میں شرکت, جیسے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ فضیلۃ الشیخ ہمارے ساتھ آن لائن کانفرنس میں شریک ہیں, تو بڑی قابل اور علمی ہستی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی صلاحیتوں کو امت کے فائدے کے لیے امت کے لیے فائدہ مند بنائے, آپ اور آپ کے لیے آخرت میں ذخیرہ فرمائے. اللہ آپ کو خوش رکھے. یہ کچھ مختصر سا تعارف ہے, وقت کی تنگ دامنی کی وجہ سے ہم آپ کا کما حق و تعارف نہیں کروا پا رہے ہیں. زیادہ سے زیادہ وقت آپ کو ملے. میں ابھی فضیلۃ الشیخ دکتور محمد الیاس ابن خلیل الرحمن حفظہ اللہ سے درخواست کرتا ہوں, مؤدبانہ میری گزارش ہے کہ آپ اپنے موضع سخن کا آغاز فرمائیں. فلیتفضل فضیلته مشکورا ومأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, إله الأولين والآخرين, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله رحمة للعالمين, نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, أما بعد. ناظرین کرام, سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ بس اللہ رب العالمین کے فضل و کرم کے بعد جدہ سلامہ برانچ کے دعویٰ سینٹر والوں کی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ آج میں زوم کانفرنس کے ذریعے آپ تمام دینی بھائیوں بہنوں سے مخاطب ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. میری یہ یقیناً خوش قسمتی ہے کہ مجھے اس طرح کے ایک پروگرام میں شریک ہونے کا موقع مل رہا ہے. اللہ تعالی ہمارے اس سننے اور کہنے کو اللہ تعالی قبول فرمائے, اور سب سے پہلے میں یہی دعا کروں گا کہ ہم سب کو اللہ تعالی کہنے سننے سے کہیں زیادہ عمل کرنے کی توفیق سے نوازے. ناظرین کرام, جیسا کہ آپ لوگوں کے سامنے پہلے ہی سے اعلان کیا جا چکا ہے کہ مجھے یا میں نے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے آپ لوگوں کے روبرو کچھ گفتگو کرنے کے لیے, تو وہ ہے بدلتا زمانہ اور حکم اطاعت. ناظرین کرام, ہم سب اللہ رب العالمین کے بندے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم پر اس دنیا میں سب سے بڑا انعام جو کیا وہ ہدایت کا انعام ہے. ہدایت کی نعمت سے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو نوازا ہے. تو ہمارا اپنا ایمان ہے کہ اللہ رب العالمین کا کلام قرآن مجید کی شکل میں ہمارے پاس پایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ جو اس کلام کو اتارنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید کے اتارنے کا مقصد قرآن مجید میں خود بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے
किताब अंजलनाहु इलैक मुबारक लियदब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अल्बाब। वो किताब जो हमने आपकी तरफ उतारी है बड़ी बाबरकत किताब है, मुबारक किताब है। इस किताब के उतारे जाने का मकसद क्या है? अल्लाह ताला ने खुद बता दिया, लियदब्बरू आयातिही। कुरान मजीद की आयतों में सारी दुनिया के लोग गौर व फिक्र करें, तदब्बुर करें। यह सिर्फ मुसलमानों के लिए उतारी गई किताब नहीं है। हुदल लिन्नास अल्लाह ताला ने इसके बारे में बताया है कि यह सारी इंसानियत के लिए हिदायत का सामान है। सभी को इसकी आयतों में गौर करना है, सारी आयतों में गौर करना है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मकसद हमको बता दिया कि क्यों ये कुरान मजीद नाजिल किया गया, लियदब्बरू आयातिही, ताकि कुरान मजीद की तमाम आयतों में गौर करने वाले गौर करें, वलियतज़क्कर उलुल अलबाब, और जो अक्ल व दानिश वाले होते हैं, अक्लमंद होते हैं, वो नसीहत हासिल करेंगे तो नसीहत हासिल करें। तो नाज़रीन किराम, मैंने मेरे अपने मौजू के एतबार से, वैसे तो कुरान मजीद में कई आयतें पाई जाती हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इताअत का हुक्म दिया है, मगर मैंने सूरह मोहम्मद की आयत जिसके अंदर बहुत सारी बातें अल्लाह ताला एक साथ जिक्र कर दिए हैं, गौर करने पर हमें पता चलेगा इंशाअल्लाह, हम मालूम करते जाएंगे, जिसमें अल्लाह ताला सूरह मोहम्मद के अंदर फरमाते हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ अर्रसूल व ला तुबतिलू अअमालकुम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह और रसूल की इताअत करो, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो, और अपने आमाल को खुद ही बर्बाद ना कर लो। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म पर मुश्तमिल एक खिताब है। अल्लाह ताला हमें एक हुक्म दे रहे हैं, और मुखातब कौन है? इस्लाम के अहदे अव्वल के मुमिनीन से लेकर फनाए दुनिया तक आने वाले सारे मुमिनीन इसके मुखातब हैं। इब्तिदाए इस्लाम से लेकर इंतहाए आलम तक कितनी लंबी, सिवाय अल्लाह रब्बुल आलमीन के और कोई नहीं जानता। यह हकीकत हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ही बस गैब जानने वाला है, अल्लाह के अलावा किसी को गैब का इल्म नहीं। दुनिया वाले अगरचे अपनी जगह पर ये ऐलान करते हैं कि हाँ फुला तारीख को दुनिया ख़त्म हो जाएगी, फुला वक्त आएगा कि दुनिया का खातिमा हो जाएगा, लेकिन सही मानों में अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा और किसी को इसका इल्म नहीं है। तो अब ये जो इतनी लंबी मुद्दत हम जिससे गुजर रहे हैं, और आगे हमारे बाद और कितनी लंबी मुद्दत तक ये दुनिया बाकी रहेगी, अल्लाह ताला कब तक इसे बाकी रखेंगे, इस पूरी मुद्दत में जमाना चाहे कितने भी रंग बदल ले, चाहे इसमें कितने भी नशेबो फराज आ जाए, चाहे इसमें कितना सुधार पैदा हो जाए या इसमें कितना ही बिगाड़ क्यों ना पैदा हो जाए, मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये जो हुक्म है, हुक्म इताअत, इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब ईमान वालों को खिताब करके कह रहे हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू। जब ईमान वालों को अल्लाह ताला खिताब करते हैं तो फौरी तौर पर उसकी तरफ हमें मुतवज्जे हो जाना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन या तो हमें किसी बात का हुक्म दे रहे होंगे जो हमारे अपने फायदे ही के फायदे की चीज होगी, या हमें किसी बात से मना कर रहे होंगे, रोकते होंगे, जो हमारे अपने लिए दीन और दुनिया के किसी भी एतबार से नुकसानदेह होगी। तो इसलिए हमारी तवज्जो पूरी तरीके से अल्लाह ताला के हुक्म की तरफ हो जानी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें क्या हुक्म दे रहे हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अतीउ अल्लाह व अतीउ अर्रसूल, अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इताअत करो।
ये अल्लाह ताला का हुक्म है। तो ईमान के दावेदार, चाहे वो किसी भी तबके से, रंगो नस्ल से ताल्लुक रखने वाले हो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत से किसी भी वक्त, किसी भी जगह और किसी भी हालत में कभी उनको छुटकारा नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इताअत के ताल्लुक से कुरान मजीद में कई आयतें उतारी हैं। हर आयत में जब हम गौर करेंगे तो हमें ये बात वाज़े तौर पर समझ में आ जाएगी कि अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला की इताअत के हुक्म को किसी खास जगह के साथ नहीं जोड़ा है कि आप मक्का मदीना में रहें तो अल्लाह ताला की इताअत करते रहें, दुनिया के और किसी भी कोने में चले जाएं, यूरोपी ममालिक में चले जाएं या कहीं ऐसी जगह पर जहां बेहयाई और फहाशी आम हो तो वहां आप भी उसी रंग में रंग जाएं, ऐसी कोई बात नहीं। किसी जगह को अल्लाह ताला ने खास नहीं किया, बल्कि अल्लाह ताला ने भी और अल्लाह के रसूल ने भी हमें यही हुक्म दिया है कि इत्तकिल्लाह हैथु मा कुंत, जहां कहीं भी रहेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते रहना है, अल्लाह की इताअत से या इताअत के दायरे से कभी बाहर नहीं निकलना है। ये अल्लाह का और अल्लाह के रसूल का हमें हुक्म यही है। तो हर जगह एक मोमिन बंदा, चाहे वो मुकद्दस मकामात में हो या ऐसी जगह जहां वो अपने जान पहचान के लोगों में रहता हो या किसी बिल्कुल नई जगह चला जाए जहां उसे कोई पहचानता ना हो, किसी भी जगह वो अल्लाह को पहचानने वाला बंदा अगर है तो हर जगह अल्लाह ताला की इताअत उसे जरूर करनी ही है। और इसी तरह से किसी जमाने के साथ भी इताअत का ताल्लुक नहीं कि फला खास जमाना आ गया तो अब इसमें अल्लाह की इताअत करनी है और जैसे ही वो जमाना बीत गया तो फिर उसके बाद हमें अल्लाह की इताअत से छुटकारा मिल गया, ऐसी कोई बात नहीं। बहुत सारे मुसलमान बंदों को हम देखते हैं कि वो रमजान का महीना आता है या फिर ज़िलहिज के शुरू के अय्याम आते हैं, ऐसे इन दिनों में, मखसूस दिनों में, या फिर ऐसे हालात उन पर आते हैं कि जिनमें वो किसी परेशानी का शिकार हो जाते हैं, अल्लाह को याद करते हैं, उठते बैठते अल्लाह ताला का जिक्र करते रहते हैं, उसकी इताअत की फिक्र करते हैं, लेकिन जैसे ही ऐसे मुकद्दस जमाने खत्म हो जाएं तो फिर वापस अपनी पुरानी रविश पर लौट आते हैं। तो अल्लाह ताला की इताअत किसी जमाने के साथ भी खास नहीं होती। और इसी तरह से हर हाल में, चाहे हम खुशहाली में हो, तंग दस्ती में हो, जी गरीबी में हो, मालदारी में हो, तंदुरुस्ती में हो, बीमारी की हालत में हो, किसी भी हालत में हमारे अपने लिए अल्लाह ताला की इताअत से, अल्लाह के रसूल की इताअत से कभी कोई मफर नहीं, कोई छुटकारा नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हम इंसानों का नक्शा खूब खींच कर बताया है। कुरान मजीद की कई आयतों में अल्लाह ताला ने इंसानों की फितरत बताई है कि وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا، یہ انسان کی فطرت کہ انسان کو جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے، کسی مصیبت کا وہ شکار ہو جاتا ہے، کوئی پریشانی اسے آ گھیرتی ہے، تو تب اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ اللہ کرنے لگتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جیسے ہی ہم اس کی وہ تکلیف دور کر دیتے ہیں، उसकी वो परेशानी हम जब दूर कर देते हैं तो वो बंदा बिल्कुल ऐसे गुजर जाता है गोया के कभी उसने किसी मुसीबत में हमें पुकारा ही नहीं। ये आज भी हम बहुत सारे जी वो बंदे जो अल्लाह पर ईमान रखने वाले हैं, ऐसे बहुत सारे बंदों की हालत है कि जब उन्हें किसी परेशानी का सामना होता है, किसी तकलीफ से दो चार होते हैं, तो वक्ती तौर पर तकलीफ बरकरार रहने तक अल्लाह को याद करते हैं। जैसे ही अल्लाह ताला अपने फजलो करम से वो तकलीफ दूर कर देता है तो हम ये भूल जाते हैं कि हमने जी गुजरे हुए चंद ही दिनों में
हमारी तकलीफ पर हमने अल्लाह को याद किया था और वही अल्लाह हमारे याद करने से हमारी ये तकलीफ दूर कर दिया, तो अब उसे हम भूल जाते हैं। तो बहरहाल ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत का हुक्म है, ऐसा हुक्म कि जो जमाने के कितने भी हालात क्यों ना बदल जाएं, जमाना अपने कितने भी रंग क्यों ना बदल ले, जब तक ऐसी मजबूरी हमारी ना हो कि जिसमें हम अल्लाह ताला का हुक्म बजा नहीं ला सकते, तो उस वक्त हमारे लिए अल्लाह ताला ने रुख्सत दी है और ये रुख्सत खुद भी अल्लाह ताला ही की इताअत होती है। तो हम अपनी जिंदगी में कभी अल्लाह ताला की इताअत से कहीं दूर जा ही नहीं सकते, अल्लाह ताला की इताअत के बगैर हमारे लिए कोई चारा ही कभी नहीं है। अब इस हुक्म को हम गौर करने की जरूरत है कि अल्लाह ताला ने ईमान वालों को खिताब करके जो बात बता दी, तो मामला ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने पूरी ईमान वालों की जमात को खिताब कर दिया है, तो चलो ईमान वालों में से कुछ लोग अल्लाह ताला की इताअत का फरीजा अंजाम दे दिए, उसके हुक्म की उन्होंने तामील कर, बकिया और सारे लोगों को इससे छुटकारा मिल जाएगा। जैसे हुक्म फर्ज किफाया का होता है, तो ये हुक्म अल्लाह ताला की इताअत और अल्लाह के रसूल की इताअत का ये हुक्म फर्ज किफाया की नौईयत का नहीं कि मुआशरे के मुमिनीन की एक जमात उसकी तामील कर ले तो बकिया सारे मुमिनीन की पकड़ ना हो, बिल्कुल नहीं, बल्कि ये हुक्म हर मोमिन मर्द और औरत पर फर्ज आइन है। फर्ज आइन जी, बिल्कुल ऐसा फर्ज कि जिसे हर आदमी को अंजाम देना लाजिम होता है। फर्ज किफाया वो कि अगर मुआशरे के कुछ लोग उसे अंजाम दे दे तो बाकी सारे लोग उससे जो उनको छुटकारा मिल जाएगा। तो ये इताअत का जो हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन दे रहे हैं, तो ये कोई फर्ज किफाया की नौईयत का हुक्म नहीं है, बल्कि फर्ज आइन है कि एक एक मोमिन मर्द और एक एक मोमिन औरत पर अल्लाह ताला का ये हुक्म बजा लाना है। जो इस हुक्म को बजा लाएगा फल पाएगा, और जो इसमें कोताही करेगा अल्लाह ताला उसके साथ जो चाहे मुआमला कर सकता है। कुरान मजीद की कितनी आयतों में अल्लाह ताला ने इस इताअत के हुक्म को बजा लाने की सूरत में क्या कुछ इनाम अल्लाह ताला की तरफ से मिलता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद की कई आयतों में इसका तज़किरा किया है। अल्लाह ताला क्या बताते हैं, وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا۔ یہ سمجھئے کہ اطاعت کے ثمرات، میں آگے انشاءاللہ آپ کو یہ سب باتیں بتاؤں گا، اس سے پہلے کچھ اور باتیں ہیں جو انشاءاللہ ہم پہلے اسے معلوم کر لیں گے، اور پھر اس کے بعد جو اطاعت کے ثمرات اور اس کے تعلق سے جو آیتیں اللہ تعالیٰ نے اتاری ہیں وہ ساری باتیں انشاءاللہ ہم معلوم کرتے ہیں۔ इताअत किसको कहा जाता है, किसी का कहा मानने को जी, ऑर्डर, ओबेइंग द ऑर्डर, तो अगर हुक्म माना जाता है किसी का कहा मानने को इताअत कहते हैं। अभी मैंने आपके सामने ये बात वाज़ह की कि ये हुक्म इताअत का हर मुसलमान के ऊपर फर्ज आइन है। जब अल्लाह की इताअत फर्ज आइन है तो खुद ब खुद ये नतीजा भी इससे लाजिम आता है कि अल्लाह की हिदायत और उसके अहकामात की जानकारी भी फर्ज आइन है। अल्लाह ताला हमारे ऊपर फर्ज है, और अभी हमने मालूम किया कि इताअत का मतलब कहा मानना, तो अल्लाह का कहा जाने बगैर मानने का तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता है। अल्लाह ताला हमसे क्या चाहते हैं,
अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है, क्या कहा है कि उसके मुताबिक हम अमल करें। तो जब तक हम जानकारी नहीं हासिल करेंगे तब तक सही मानों में अल्लाह ताला की इताअत बिल्कुल नहीं की जा सकती। तो देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हुक्म दे रहे हैं इताअत करने का, मगर ये इताअत का हुक्म अपने अंदर एक और ज़िम्नी हुक्म रखता है, वो ये है कि अल्लाह ताला की सारी तालीमात से हमें बाखबर होना पड़ेगा। एक मोमिन है, वो अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक ही जिंदगी उसको गुजारनी है। अल्लाह ताला की मर्जी के बगैर वो अपनी मनमानी बिल्कुल नहीं कर सकता, क्योंकि मोमिन वही होता है जो अल्लाह ताला के हुक्म के आगे जी सरे तस्लीम खम कर देता है, झुक जाता है। अल्लाह ताला जो उससे चाहता है वो करता है और उसकी अपनी ख्वाहिशात नफ्स की वो कुर्बानी देता है। तो ये मोमिन हुआ करता है। तो ऐसे में जब अल्लाह ताला की इताअत हम पर फर्ज आइन है तो बात ये भी वाजे हो गई कि अल्लाह ताला की हिदायत और अल्लाह ताला के अहकामात की जानकारी भी एक एक मुसलमान का फर्ज आइन है। इसी वजह से प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमान जारी किया कि तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, एक एक मुसलमान मर्द और औरत पर। बहुत सारे लोग यहां अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमा का इजाफा करते हैं, उसकी कोई जरूरत नहीं। अला कुल्ली मुस्लिम का मतलब हर वो बंदा जो इस्लाम के वस्फ से मुत्तसिफ है, इस्लाम की सिफत जिसके अंदर पाई जाती है, चाहे वो मर्द हो के औरत हो। एक एक मुसलमान के ऊपर भी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इल्म हासिल करना जरूरी है। कौन सा इल्म, किस चीज का इल्म? माशाल्लाह कल जो प्रोग्राम आप लोगों ने इसी जूम जी के जरिए, जूम कॉन्फ्रेंस के जरिए सुना था कि जिसके अंदर पुरफितन दौर में इल्म की अहमियत और इसी तरह से उलमा से इस्तिफादा करना और उलमा से बेनियाज हुए बगैर अपने आप को उलमा से जोड़े रखना, इन सब मौजूआत पर आप लोगों ने बातें सुनी होंगी। तो देखिए ये हमारा आज का मौजू, इताअत का हुक्म जो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दे रहे हैं, एक एक बंदे को, एक एक मुसलमान को अपनी जगह पर गौर करके देखना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये हुक्म बराबर जिस तरह से 1450 साल पहले के मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला ने दिया था, जो ईमान लाने वाले उस वक्त इस हुक्म पर अमल पैरा हुए, आज मैं भी उतना ही बराबर इस हुक्म का पाबंद मुझे भी होना है, मैं इसका वैसा ही मुखातब हूं। एक एक मुसलमान को गौर करके देखना चाहिए कि आखिर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें एक तरफ से ये हुक्म दे रहे हैं और हम बंदे हैं कि दुनिया में हम किस किस की सुनते और मानते नहीं हैं। सबसे पहले हमारे अपने नफ्स की हम खूब सुनते हैं, जो हमसे वो चाहता है, जो वो हमसे कहता है उसे मानते हैं, फौरन उसे बजा लाते हैं। हर आदमी अपने बीवी बच्चों को खुश करना चाहता है, बिल्कुल उनके बीवी बच्चे जो कुछ भी उससे मुतालबा करते हैं उसे पूरा करने की कोशिश करते हैं। ये और बात कि उस मुतालबे को पूरा करने में मुझे हलाल तरीका अपनाना पड़ रहा है या हराम तरीके से भी मैं उनकी ख्वाहिशात पूरी कर रहा हूं, कोई फिक्र नहीं करता। और इसी तरह से दोस्त अहबाब का बड़ा हल्का होता है हर आदमी का, कि दोस्त अहबाब को हमेशा वो खुश रखना चाहते हैं, कभी कोई अपने दोस्तों को नाराज नहीं करना चाहता है। ऐसे इन सब की जरा खूब सुनते हैं, लेकिन सुनने से जिसकी असल में सुनना है और जिसका हुक्म मानना है, और शैतान मर्दूद जो हमारा अपना अजली दुश्मन, हमें जिसके हुक्म को सुनने से दूर कर देता है, हमें गफलत का शिकार कर देता है, तो वो हमारे अपने खालिक, हमारे अपने मालिक के हुक्म से हमें बिल्कुल जना गाफिल कर देता है। हमारे अपने जहनों में ये बात बिल्कुल जना हम फरामोश कर देते हैं, भूल जाते हैं कि हमारा अपना एक रब भी है जो
हमारी अपनी सांस की डोर ढीली दे रखा है कि वो अगर कभी हमारी वो डोर अगर खींच ले तो देखते ही देखते हमारे अपने सारे रिश्तेदार, हमारे अपने वही बीवी बच्चे जिनकी हम ख्वाहिशात पूरी करते हैं वो देखते ही रह जाएंगे और हमें उन्हें हम उन्हें पीछे छोड़कर हमारे अपने मालिक से जा मिलेंगे। मगर शैतान मर्दूद हमें इस अल्लाह ताला के हुक्म को मानने, इसे जानने और फिर मानने से हमें गफलत में रखता है, क्योंकि वो वहां से चैलेंज करके निकला है कि अल्लाह ताला के बंदों को वो दूर रखेगा, अल्लाह ताला के रास्ते से जन्नत से दूर करने की वो कोशिश करेगा। तो वो अपने इस जी चैलेंज में कितनी हद तक कामयाब है आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि आज दुनिया की कितनी बड़ी आबादी है और इस आबादी में अल्लाह ताला पर ईमान रखने वाले और अल्लाह को पहचानने वाले बंदों की तादाद कितनी है और अल्लाह का इनकार करने वालों की तादाद कितनी है। फिर उसके बाद सही मानों में अल्लाह ताला पर ईमान जैसे रखना चाहिए, अल्लाह ताला की जैसी इताअत करनी चाहिए, वैसे बंदे कितने हैं और कितने ऐसे बंदे जैसे कि खुद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, कि कितने ही ऐसे ईमान के दावेदार बंदे होते हैं जो सही मानों में अल्लाह ताला के साथ शिर्क भी करते चले जाते हैं, उन्हें इसकी जरा भी परवाह नहीं होती, वो जरा भी नहीं सोचते हैं कि आखिर अल्लाह ताला ने जिससे हमें रोका वही काम करते हुए हम अल्लाह ताला को खुश करने की भी कोशिश करते हैं तो कैसे हो सकता है। आए दिन रोजमर्रा की जिंदगी में हम बंदे अल्लाह ताला की कितनी नाफरमानियां जो नहीं करते चले जाते। हर आदमी अगर अपनी जगह पर ये जरा सोच कर देख ले कि मेरे पहनने ओढ़ने के ताल्लुक से मेरे परवरदिगार ने मुझे क्या अहकाम दिए हैं, मेरा अपना लिबास, मर्द हो औरत हो, हर एक को अपनी जगह पर जरा सोच कर देखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने मेरे पहनने ओढ़ने के लिए मुझे क्या जो ना अहकाम दिए हैं, मुझे किन बातों से रोका है, कैसा पहनना मेरे लिए जायज है और कैसा पहनना मेरे लिए जायज नहीं। तो खुद आदमी देखता रह जाएगा कि मैं एक अरसे से अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नाफरमानी करता जा रहा हूं कि मेरा अपना जी कपड़ा कैसे होता है। ख्वातीन अपनी अपनी जगह पर, जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बताई कि रुब्बा कासियातिन आरियात, तो इस तरह की चीजें आज बिल्कुल खुले आम जो नजर आ रही है कि कपड़ा पहनकर भी बिल्कुल बिरहना नजर आने वाली, या तो उनके कपड़े इतने चुस्त होंगे कि जिसकी वजह से उनके जिस्म के सारे नशेबो फराज बिल्कुल जाहिर होंगे, या इतने तंग होंगे और इतने छोटे और मुख्तसर होंगे कि जैसे जी बदन झांक रहे, कपड़ों के दरीचों से बदन झांक रहे हैं वाला मामला गोया जो हो जाता है। तो इस तरह की जो ना पहनने ओढ़ने के मामले में आदमी अगर देख ले तो उसको खुद अंदाजा होगा कि मैं किस हद तक अल्लाह ताला की बातें मानता हूं और कहां मैं अल्लाह ताला की नाफरमानियां कर रहा हूं। सोने जागने का मामला है, ले लीजिए, देख लीजिए कि अल्लाह ने हमें क्या दोनों हुक्म दिया है, दिन किसके लिए बनाया है, रात किसके लिए बनाया, अल्लाह ताला ने हमें बता दिया। और हम बंदे हैं कि अल्लाह ताला के इस फितरत के साथ बगावत हम करना चाहते हैं, हम रात रात भर जागना चाहते हैं और फिर उसके बाद फजर से जरा पहले हमारी अपनी नींद हम पर जब गालिब आती है तो सब कुछ, जिस काम में भी हम रात जागते भी हैं तो किस काम में जागते हैं, यकीनन हमारे वो असलाफ थे जो रात जागते भी थे तो अल्लाह ताला की इबादत में और अल्लाह ताला को खुश करने में जागा करते थे। लेकिन आज हमारे अपने जी नौजवान लड़कों लड़कियों के हाथ में क्या खिलौना होता है और किस चीज को लेकर वो रात रात भर जागते रहते हैं, हर आदमी अपनी अपनी जगह पर खूब अच्छी तरह से जानता है। तो हमारे अपने सोने जागने के मामले को लेकर हम देख सकते हैं कि अल्लाह ताला की नाफरमानियां हम कितनी करती चले जा रहे हैं। हमारा मिलना जुलना ले लीजिए कि कैसे किन लोगों से हम मिल सकते हैं, किन से हम नहीं मिल सकते हैं। आज
हमारे अपने मुआशरे में बेपर्दगी इतनी आम हो चुकी है, ख्वातीन ये जानती नहीं है कि वाकई अल्लाह ताला की हम बंदियां हैं। कल अल्लाह ताला के पास हमारे इस मामले की वजह से, बेपर्दगी की वजह से कल अल्लाह ताला के रूबरू हमसे पूछ होगी, गोया कि ये हमारी अपनी ख्वातीन आज भुला बैठी है, पूरी तरीके से फरामोश। खासकर बड़े बड़े शहरों में जब शादी ब्याह के मामलात वगैरह होते हैं और फिर इसी तरह से बड़े बड़े माल में इसमें उसमें जब चक्कर लगाने का मामला होता है, तो आप देख लीजिए कि अपनी जगह पर मगरबी तहजीब में और फैशन को बिल्कुल ऐसे समझ रहे गोया कि हमको इसी दुनिया के लिए ही पैदा किया गया है, हमें कभी मौत नहीं आएगी और हम कभी लौट कर अल्लाह की तरफ नहीं जाएंगे, ये गोया जबान हाल से कहते हुए नजर आते हैं लोग। हालांकि खुद अपनी आंखों से कितने लोगों को, अपने करीबी रिश्तेदारों को मरता हुआ देखते हैं, कितने लोग बराबर अपने कंधों पर अपने अजीजों को, अपने दोस्तों को ले जाते हैं, अपने बुजुर्गों को अपने कंधों पर उठाकर कब्रिस्तान ले जाते हैं, दफना कर चले आते हैं, मगर हमारा अपना मामला ऐसा बन गया है कि ऐसे आखिरी ठिकाने पर पहुंच कर भी, उस जगह पर भी जहां लोगों को इबरत लेनी चाहिए, वहां भी आदमी अपनी दुनियादारी में मसरूफ नजर आता है। आज के कब्रस्तानों में भी बराबर मोबाइल की घंटियां बजती रहती हैं और हर आदमी जिसकी भी वो घंटी बजी उठाया और अपने जन मामले में लग गया, डीलिंग होती है कब्रस्तान में खड़े खड़े बराबर जन डीलिंग हुआ करती है। तो ये सब काम ऐसे जन बिल्कुल आज हमारे होते चले जा रहे हैं। हमारी अपनी इबादतों का क्या हाल है? हम अपनी जगह पर बड़ी मुश्किल से फराइज अदा करते हैं तो समझते हैं कि हमने अल्लाह ताला की इबादत का पूरा हक अदा कर दिया। अल्लाहु अकबर। हमारी अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह ताला की बंदगी में गुजरनी चाहिए। अल्लाह ताला ने तो यही बताया कि वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने इंसानों और जिनों को सिर्फ इसलिए पैदा किया है ताकि वो मेरी बंदगी करे। बंदगी का मतलब यानी कि अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारे, ना कि अपनी मर्जी के मुताबिक कि मेरा मन जो चाहता है वो करूं, ये नहीं, बल्कि मेरा रब क्या चाहता है उसके मुताबिक मैं अपने आप को ढाल लूं। इसके लिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया। हमारे अपने असलाफ की जिंदगियां जरा आप गौर करेंगे, पढ़ेंगे तो पता चलता है कि देखिए कि कैसे इस्लाम जब आया और ऐसे लोग इस्लाम में दाखिल होते हैं जो सालहा साल तक जाहिलियत का जमाना वो दिन गुजार चुके होते हैं, क्या क्या उनकी अपनी ख्वाहिशात, कैसी कैसी बुराइयों में मुलवस नहीं थे, लेकिन जैसे ही इस्लाम कबूल करते हैं फौरन उनकी अंदर तब्दीली आती है, सब कुछ वो भुला बैठते हैं और कहते हैं कि बस अब अल्लाह की मर्जी के मुताबिक हमें जिंदगी गुजारनी है। ये उन लोगों के अंदर तब्दीली आती है कि पूरी तरीके से जो कुछ भी, जिन जिन गुनाहों के, जिन जिन बुराइयों के वो आदि होते हैं, सब कुछ छोड़ देते हैं, सबकी कुर्बानी देते हैं और याद रहता है उनको तो सिर्फ अपने रब की मर्जी याद रहती है कि मुझे अब कैसी जिंदगी गुजारनी है। लेकिन आज हमारे अपने हालात अगर हम जायजा लेंगे, हमारी अपनी इबादतें, हमारे अपने मामलात, हमारी अपनी तिजारतें, शादी ब्याह के मामलात, इन सब में कैसी जी बेहयाई होती है, कैसी फहाशियां होती हैं, हमारी अपनी तिजारत में कैसे कैसे जन धोखे होते हैं, झूठ बोला करते हैं और पता नहीं क्या क्या होता है। इन सब के बावजूद हम चाहते ये हैं कि हम पर कोई मुश्किल ना आए। आज दुनिया वाले बिल्कुल बहुत सारे लोगों को ये शिकायत है कि आखिर हम अल्लाह के बंदे हैं, मगर इसके बावजूद क्यों अल्लाह ताला हमारे साथ ऐसा मामला कर रहे, क्यों हमें इस तरह की जिल्लत और रुसवाई से दो चार होना पड़ रहा है। तो नतीजा खुद हम है जी। इसका जवाब यही कि हम अपनी जगह पर देख लें कि हम किस हद तक अल्लाह ताला की फरमा बरदारी कर रहे हैं, नाफरमानी कितनी कर रहे हैं, सुबह से शाम तक, शाम से रात तक और फिर रात से फिर सुबह तक कितनी हम नाफरमानियां करते हैं, रात के अंधेरों का हमारा क्या हाल होता है, दिन के उजालों में हम क्या क्या बुराइयां नहीं करते हैं। तो इसके बावजूद
हमको ये शिकायत कि क्यों आखिर अल्लाह के बंदों के साथ ऐसी जिल्लत और रुसवाई का मामला हो रहा है। तो हाजरीन और नाजरीन, मैं यही आप लोगों के सामने बता रहा था कि अल्लाह ताला की जब इताअत हमें करनी है तो अल्लाह ताला के अहकाम की जानकारी भी हमारे लिए जरूरी है। हर मुसलमान को अपनी जगह पर उसे सोचना चाहिए कि भाई मैं अल्लाह का बंदा हूं, आम इंसान की तरह मेरा शुमार नहीं है, मैं अल्लाह का बंदा हूं तो मुझे अल्लाह की मर्जी, इस दुनिया में मुझे कैसे रहना है, अल्लाह की क्या मर्जी है, वो जानकर उसके मुताबिक मुझे अपनी जिंदगी गुजारनी है, ये उसकी कोशिश होनी चाहिए। तो हर मुसलमान मर्द और औरत पर हुसूल इल्म फर्ज़ ऐन जो ना बन जाता है, ताकि उसकी रोशनी में अल्लाह और उसके रसूल की इताअत अमल में आए। नाजरीन, इस आयत करीमा में जब हम गौर करते हैं, तदब्बुर करते हैं, अल्लाह ताला ने हमको गौर करने ही का हुक्म दिया है उसकी तमाम आयतों में, जब हम गौर करते हैं तो इसी आयत में आगे अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इताअत करो और अपने आमाल बर्बाद ना कर लो। गौर करते हैं तो ये एक बात ये भी हमको समझ में आती है कि अल्लाह ताला हमसे जो इताअत की मांग कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला ने जैसे हमसे अमल का मुतालबा किया है वैसा ही अल्लाह ताला चाहते हैं। ये नहीं कि बस अल्लाह की इताअत करनी है, हर आदमी अपनी अपनी जगह पर उसे जो तरीका पसंद है अल्लाह की इताअत वैसे कर ले, अल्लाह खुश हो जाएगा, बिल्कुल भी गलत, ये सोच ही नहीं सकते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि अल्लाह क्या कहते हैं और अल्लाह के रसूल क्या कहते हैं और क्या करके आपको दिखाया है, उसके मुताबिक तुमको चलना है, यही इताअत है, अल्लाह का कहा मानना कि अल्लाह ने जो कह दिया और अल्लाह ने अपने रसूल के जरिए, चाहे अल्लाह का कहना कुरान मजीद के जरिए हो या अपने रसूल के जरिए, तो उसके मुताबिक जब हम अमल करेंगे तो वही हकीकत में इताअत है। वरना अल्लाह ताला बताते हैं कि वला तुबतिलु अमालकुम, अल्लाह का कहा मानना छोड़कर अपने तौर तरीके से या अपने बाप दादा के तरीके पर किसी भी और तरीके को लेकर आप अमल करेंगे तो गोया आप खुद अपने आमाल बर्बाद कर रहे हैं। जी, ये बात बहुत अहम है। इस आयत में हमें अल्लाह ताला ये भी बात बता रहे हैं कि वाकई हमें उसी के मुताबिक अमल करना है, जी, जो अल्लाह ताला ने हमें बता दिया, अल्लाह ताला का जो हुक्म है, अल्लाह ताला की जो मर्जी है, जैसा अमल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखा दिया, उसी के मुताबिक हमें अमल करने की जरूरत है। और फिर इसी आयत में जब हम गौर करेंगे तो ये भी बात हमको समझ में आती है कि अल्लाह ताला हमारे अपने आमाल की जिम्मेदारी खुद हमारे हवाले कर रहे हैं। आमाल की हिफाजत, तुमने अमल कर लिया तो अब अमल की हिफाजत भी तुम्हारी जिम्मेदारी है। तुम अमल करने के बाद अपने आमाल खुद बर्बाद ना कर लो। जैसे कि अल्लाह ताला एक मिसाल सदका और खैरात की देकर बताते हैं कि वला तुबतिलु सदकातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा, कि एक तरफ से सदका भी कर दिया और दूसरी तरफ जब मौका मिला जिसको आपने सदका दिया उसे कुछ बोल बताकर उसको तकलीफ आपने दे दी या एहसान जता दिया, तो फिर आपका किया हुआ सदका बर्बाद हो जाएगा। तो इसी तरह से हमारी अपनी नेकियां, जैसे अल्लाह ताला ने ये कानून बताया है कि हमारी अपनी बुराइयों को नेकियां खत्म कर देती, इन्नल हसनाति युज़हिबन सय्यिआत, तो बिल्कुल उल्टा भी मामला हो सकता है कि हम अगर नेकियां करने के बाद बुराइयां करने लग जाएंगे तो हमारी वो नेकियां भी बर्बाद हो जाएंगी। तो इसलिए हमें इस आयत में अल्लाह ताला खबरदार कर रहे हैं कि ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और अपने आमाल बर्बाद ना कर लो। तो इताअत का दायरा सिर्फ अवामिर बजा लाने तक महदूद नहीं रहता, बल्कि नवाही से इज्तिनाब भी इताअत का अहम हिस्सा है।
आज बहुत सारे लोग अल्लाह ताला के अहकाम बजा लाने की कोशिश करते हैं, नमाजें पढ़ लेते हैं, रोजा रखते हैं, ये सब तो कर लेते हैं, मगर जितनी बुराइयों से अल्लाह ने रोका है, धोखा देने से, झूठ बोलने से, चुगली खाने से, जी इधर उधर नजर लड़ाने करने से, तो ऐसे सब कामों से आदमी अपने आप को बचा नहीं पाता। तो सिर्फ अवामिर बजा लाना ही इताअत नहीं, बल्कि नवाही से इज्तिनाब, जिन जिन बातों से और कामों से अल्लाह ताला ने रोका है उन तमाम से बच जाना, ये भी इसके अंदर दाखिल है। तो मजीद इस आयत करीमा में तदब्बुर करते हैं तो एक हकीकत ये भी आश्कारा होती है, वाज़े होती है कि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत बिला तअम्मुल और बिना तवक्कुफ हो जानी चाहिए। एक मोमिन बंदा अल्लाह की इताअत करते हुए या अल्लाह के रसूल के हुक्म पर चलते हुए उसे जरा भी सोचने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। उसे ये नहीं सोचना चाहिए कि इस पर अमल करने से मेरा फायदा होगा या खसारा होगा या मेरा वक्त बर्बाद होगा, कोई चीज उसे सोचना ही नहीं। बिला तअम्मुल और बिना तवक्कुफ अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के रसूल का हुक्म है, तो उस पर उसको जो ना अमल कर देना चाहिए, क्योंकि ये सरासर फायदे का ही सौदा है, इसमें घाटे का कोई जो ना इम्कान ही नहीं, घाटा नाम की कोई चीज इसके अंदर नहीं पाई जाती है। तो आइए यही जो ना हम देखते हैं कि आखिर अल्लाह ताला ने इताअत पर क्या क्या जो ना इनामात देने का वादा करते हैं। वमन युतिअल्लाह ورسوله فقد فاز فوزا عظيما, ये अल्लाह ताला का फरमान है कि जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा तो वो बहुत बड़ी कामयाबी से हमकिनार हो जाएगा। यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इताअत पर बिल्कुल गैर मुकय्यद, ना दुनिया ना दीन आखिरत, कोई कैद लगाए बगैर कामयाबी की बशारत अल्लाह ताला इस आयत करीमा में दे रहे हैं। फ़कद फाज़ फौज़न अज़ीमा, कि दुनिया वाले भी जब इस आयत में खासकर आज के दुनिया के हालात से जो परेशान मुसलमान हैं, तो गोया ये आयत नवीद मसरत सबको सुना रही है कि हालात चाहे कितने संगीन क्यों ना हो, मुसलमानान आलम रब के आयत करदा फरीज़े इताअत को बजा लाने में कोताही नहीं करेंगे तो दुनिया व आखिरत दोनों जहां की कामयाबी उनका मुकद्दर होगी, और अगर इस फरीजे को पसे पुश्त डाल दिया तो किस्म किस्म की जिल्लत और रुसवाई से दो चार होने से उन्हें कोई ताकत नहीं बचा सकती। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन कितनी बड़ी बशारत हमको जो है दे रहे हैं कि दुनिया आखिरत हर तरह की कामयाबी इसके अंदर जो है पोशीदा है। आज दुनिया वाले ये समझते हैं कि मैं दुनिया की जो है बड़े से बड़े फन को हासिल कर लिया, चाहे वो तिब में हो, चाहे जो है इंजीनियरिंग में हो या किसी और में, मैंने ये कर लिया तो मैं बहुत बड़ा कामयाब बन गया। दुनिया की कामयाबी कुछ नहीं है, अल्लाह ताला के नजदीक इस दुनिया की हकीकत मच्छर के पर के बराबर भी नहीं। लौकानती दुनिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे फरमाते हैं कि अगर ये दुनिया अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास मच्छर के बराबर भी इसकी कोई हैसियत होती तो अल्लाह ताला किसी काफिर को एक घूंट पानी भी नहीं देते, लेकिन दुनिया में आप देख रहे हैं कि सबको मिल रहा है, बल्कि अल्लाह पर ईमान रखने वाले बंदों से भी कहीं ज्यादा उसके जो नाफरमान बंदे इस दुनिया के मजे लूट रहे हैं। लेकिन जैसे कि हमको ये भी बात बताई गई कि अद्दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर, तो यही मामला है कि एक मोमिन के लिए ये दुनिया बिल्कुल जो है कैद खाना है, उसे फूंक फूंक कर कदम रखना होगा, कदम कदम पर उसके लिए पाबंदियां हैं, लेकिन काफिर के लिए यही दुनिया उसकी जन्नत है कि अब उसके बाद उसका अगर खातिमा उसके कुफ्र और शिर्क पर होता है तो फिर उसके लिए हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम नसीब कर दिया जाए। तो ये इताअत का मुआमला बड़ा गंभीर मुआमला है। कल क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला जहन्नमियों को जहन्नम में पहुंचा देंगे तो उसके बाद वहां जहन्नमी बड़े हसरत के साथ यही जो ना कहेंगे, जैसे कि अल्लाह ताला
जी सूरह अहज़ाब के अंदर बता रहे हैं कि यौम तुक़ल्लब वुजूहुहुम फिन्नार यकूलून या लैतना अतअना अल्लाह व अतअना रसूला, कि जिस दिन इन काफिरों और मुशरिकों को जहन्नम में झोंक दिया जाएगा और वहां उनके चेहरे जहन्नम की आग में उलट फेर किए जाएंगे, तो वो बड़ी हसरत के साथ यही कहेंगे कि काश के हम दुनिया में अल्लाह और उसके रसूल की हमने इताअत कर ली होती। या लैतना अतअना अल्लाह व अतअना रसूला, ये सिर्फ उन्हीं के साथ मुआमला होना नहीं है, ये तो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में जाने वाले कितने ऐसे मोमिन बंदे भी जो अल्लाह ताला की इताअत से दूर और गाफिल जिंदगी गुजारते चले जा रहे हैं, अगर अल्लाह ने उनके साथ भी ये मुआमला किया कि वक्ती तौर पर भी ईमान वाला कोई भी हमेशा के लिए तो जहन्नमी नहीं बनेगा, लेकिन अल्लाह चाहे तो वक्ती तौर पर जहन्नम में भेज सकता है, तो उस वक्त उनकी भी ये सदा हो सकती है। हसरत के साथ वो भी ये कह सकते हैं कि या लैतना अतअना अल्लाह व अतअना रसूला, काश के हमने दुनिया की जिंदगी में अल्लाह और उसके रसूल की इताअत कर ली होती। तो अभी हमारे अपने पास वक्त है, जिंदगी की शक्ल में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हमें मोहलत दे रखी है, इसका हमें फायदा उठाना चाहिए। अगर हमने जी अपनी जिंदगी और अपनी जो ना दुनियावी जिंदगी और उखरवी जिंदगी दोनों में कामयाबी चाहते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन और अल्लाह के रसूल की इताअत को लाजिम हमको पकड़ना चाहिए। वमन युति अल्लाह व रसूलहु युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अलअनहार, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं। और इसी तरह से एक और आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमन युति अल्लाह व रसूलहु व यख्शा अल्लाह व यत्तकी फऊलाइक हुमुल फाइजून। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ये भी बता रहे हैं कि वमन युति अल्लाह व रसूल फऊलाइक मअल्लदीन अनअम अल्लाह अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुना उलाइक रफीका। ये सब गोया के अल्लाह रब्बुल आलमीन इताअत पर जी मुरतब करने वाले समरात अल्लाह ताला मुरतब कर रहे हैं कि जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत जी इस दुनिया में करके जाएंगे, तो कल क़ियामत के दिन उनका हशर और उनकी यानी वो जो जिनकी सोहबत में रहे, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मअल्लदीन अनअम अल्लाहु अलैहिम, उन लोगों के साथ वो रहेंगे जिन पर अल्लाह ताला का इनाम होगा, अम्बिया सालिहीन शुहदा, ऐसे लोगों के साथ उन सब का जो ना हशर होगा और उनके साथ उनकी सोहबत उनको नसीब होगी। तो फिर ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म जी इताअत का कि जमाना चाहे कितने भी करवट ले ले और कैसे कैसे हालात उसमें क्यों ना पैदा हो जाएं, हमें अल्लाह ताला की इताअत से कभी छुटकारा नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम बंदों को अल्लाह ताला की इताअत की तरफ तवज्जो देने की अल्लाह ताला तौफीक हमको नसीब फरमाए। अब तक हमारी अपनी जिंदगियों में हमने जितनी भी कोताही कर ली, अल्लाह ताला उन सब की जो ना माफ़ी अपने फजल व करम से अल्लाह ताला उन सब को माफ़ फरमाए और हमें बाकी मांदा जितनी भी हमारी जिंदगी है उसकी भरपूर इताअत करते हुए जिंदगी गुजारने की अल्लाह ताला हम सब को तौफीक नसीब फरमाए। और आखिर में मैं हमारे अपने जी करम फरमा जी हमारे अपने ब्रदर मोहतरम जनाब इनायतुर रहमान साहब उमरी मदनी हफीज़हुल्लाह और दीगर और तमाम अहबाब का जो हमारे अपने सलाम दावा सेंटर जद्दा में जो जितने भी साथी मुआविनीन हैं सारे लोगों का मैं शुक्रिया अदा करते हुए अपनी बातें ख़त्म करता हूँ। आमीन व आखिरु दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। शेख अबू सईद प्लीज। جزاكم الله خير كثر الله خيركم يسر الله امركم رفع الله شانكم اعد الله مقامكم جعل الله هذا العمل الطيب المبارك في موازين حسناتكم امين يا رب اسعدكم الله في الدنيا والجميع ان شاء الله الله يصبكم خجرك فضيله الشيخ دكتور محمد الياس حفظكم الله ورعاكم। आपने बहुत खूब अपने मौजू को निभाया, अल्लाह आपको खुश रखे। आपसे इजाजत चाहते हैं, अगले मुकर्रर मुंतजर हैं,
वक्त हमारे पास काफी देर हो चुकी है। आखिरी हमारा फकरा होगा, आप तमाम उलमा के और हाजरीन का शुक्रिया। साथियों, हम बगैर किसी ताखीर के अब फजीलत शेख डॉक्टर मोहम्मद इलियास इब्न खलील रहमान अल उमरी अल मदनी हफिज़हुल्लाह से इजाजत लेते हुए अगले मुकर्रर का तारुफ शुरू करते हैं। हमारे अगले मुकर्रर हैं अबू जुबैर शब्बीर अहमद उमरी हफिज़हुल्लाह व रआ। आपका ताल्लुक रियासत कर्नाटक से और आप जिला बीजापुर में मुकाम इंडी से ताल्लुक रखते हैं। आपकी जमाई तालीम जामिया दारुस्सलाम उमराबाद में हुई, इसी मुनासबत से आपको उमरी कहा जाता है। आपने मुकारतुल अध्ययन में तखसुस भी किया है और फरागत के बाद 3 साल आप बीजापुर में दीनी खिदमत अंजाम देते रहे। उसके बाद जिला उड़पी में वहां दावती सरगर्मियों में मुंसलिक रहे और फिर उसके बाद इंडी वापस आए। 4 साल तक वहां इमामत और खिताबत की जिम्मेदारियां भी रही और एक मकतब में आप बच्चों की तालीम और तरबियत भी करते रहे। आपको माशाल्लाह मैं करीब से जानता हूँ, आप में मुताले का बड़ा जौक और शौक है और आपने काफी बहसें भी लिखी हैं और कुछ बहसें मेरी नजरों से भी गुजरी हैं। अल्लाह ताला हमको कबूल फरमा ले। दरूद शरीफ की शरह हैसियत दीदार इलाही और इसी तरह से अस्हाबुल कहफ एक मौइदत और नसीहत, उम्मत मुस्लिमा और बनु इसराइल एक तकाबुली जायजा, नमाज की शरह हैसियत, सूरज ग्रहण सूरज और चांद ग्रहण की शरह हैसियत और आज आपका मौजू सुखन है हालात हाजरा और हमारी जिम्मेदारियां। अब मैं बगैर किसी ताखिर के फजीलत शेख अबू जुबैर शब्बीर अहमद उमरी हफिज़हुल्लाह से दावत सुखन की दरख्वास्त करता हूँ। फलयतफद्दल फजीलतु मशकूरन व मअजूरा, जज़ाकुमुल्लाहु अन्ना कुल खैर। शेख आप 10 से 15 मिनट एक्स्ट्रा ले सकते हैं, जज़ाकल्लाह खैर। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام تعريفين الله تعالى ہی کے لیے ہیں، ہم اسی کی حمد بیان کرتے ہیں اور اس سے ہی ہم مدد طلب کرتے ہیں، उसी से हम बख्शिश मांगते हैं और हम अपने नफ्सों के शर से और अपने आमाल के बदनता अल्लाह की पनाह में आते हैं। जिसे अल्लाह ताला हिदायत दे उसे कोई गुमराह करने वाला नहीं और जिसे वो गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत देने वाला नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो एक है उसका कोई शरीक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। बेशक सबसे सच्ची बात अल्लाह ताला की किताब है और सबसे बेहतरीन हिदायत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है और सबसे बुरी बात नई चीजें ईजाद करना है और हर नई बात और हर गुम मिले जाने वाली। नाजरीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे आज मुख्तसर से वक्त में आपके हुजूर जिस मौजू की वजाहत करनी है वो मौजूदा हालात और हमारी जिम्मेदारियां हैं। मौजू बड़ा तवील है और वक्त बड़ा कलील, इस मुनासबत से मैं ज्यादा तफसील में न जाते हुए इल्ला इन के जहां तफसील की जरूरत हो इस मौजू की वजाहत करने की कोशिश करूंगा।
अल्लाह ताला से दुआ है कि वह हमेशा हक कहने सुनने और समझने की तौफीक इनायत फरमाए, आमीन। मोहतरम नाजरीन, मौजूदा दौर के मुस्लिम उम्मत के इज्तिमाई हालात का जायजा लिया जाए तो मालूम होता है कि हालात दो मुस्बत मनफी पहलुओं पर मुश्तमिल है। जहां तक मुस्बत पहलू की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह इस कायनात में रब के फरमाबरदार ऐसे लोग भी हैं जो रब की रजा जोई के लिए किताब व सुन्नत के मुताबिक शरीयत पर मुकम्मल कारबंद रहने की कोशिश करते रहते हैं। इबादत, मामलात और अखलाक उनकी जिंदगी में नुमाया नजर आती। दीन इस्लाम से मोहब्बत, उसके खातिर दावत दीन व इशाअत के लिए हर किस्म की जानी माली और वक्ती कुर्बानी देने के लिए हमा वक्त तैयार रहते हैं। अल्लाह ताला इन हमागीर मेहनतों इबादतों को कबूल फरमाए, आमीन। मोहतरम नाजरीन, और दूसरा मनफी पहलू जो मेरा आज का मौजू है जिस पर मुझे बात करनी है, दौरे हाजिर के आलात मासिया उम्मत मुस्लिमा जमाने जाहिलियत से ज्यादा मनफी असरात डाल चुके हैं। हर कसम के फितने उम्मत से दो चार हैं, उम्मत दो चार है, बातिल अकायद नजरियात, बिदात और खुराफात, मुनकरात और फवाहिश, शुबहात और शहवात के दलदल में मोहम्मदिया बुरी तरह फंस चुकी है। आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई के मुताबिक हमें जानने की कोशिश करेंगे कि हम किस दौर से ताल्लुक रखते हैं। एक रवायत के मुताबिक इसकी तायिन हो जाती है, इमाम इब्न अबी शैबा रहमहुल्लाह अपने मुसन्नफ में सही सनद के साथ हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत बयान की है। हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे खदशा है कि तुम पर आसमान से शर नाजिल हो और फयाफी तक पहुंच जाए। कहा गया, अय अबू अब्दुल्ला, ये फयाफी क्या है? तो फरमाया, बे आबाद बंजर जमीन है। अरबों की लुगत में लफ्ज असमा हर उस चीज को बोला जाता है जो इंसान के ऊपर होती है। लुगत की मशहूर अरब इसमें हर चीज को कहते हैं जो बुलंद हो, जो आप पर साया फिकन हो। टीवी, सैटेलाइट, हर उस फितने और अखलाक को खराब कर देने वाले चीजों का इस्तकबाल करते हैं जो मस्नूई सयारे तक पहुंचाते हैं। हत्ता के आज जंगलों और सहराओं में भी खीमे भी इस फितने से महफूज नहीं रह सके। आलात मौसीकी जिंदगी का एक हिस्सा बनकर रह गई है। मर्द तो मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े, शबो रोज सब इस फितनों में बुरी तरह मुबतला है। मोहतरम नाजरीन, मौजूदा हालात से आज कोई हर वाकिफ है। नित नए बीमारियां, हर किस्म के फितने, गुनागुन मसाइब व मशाकिल, वो परेशानी से बचने के लिए जहां बहुत सारी कोशिशें होती हैं, तो इसमें एक रास्ता खुदकुशी का भी अपनाना है। गर्ज कोई ना कोई रास्ता इंसान के पास है, इस बात से कत नजर के सही है या गलत। अक्सर ऐसे हालात में अक्सरियत गलत राह अपनाती है, जबकि इस्लाम ने हमें मुकम्मल रहनुमाई फरमाई है। उम्मत मुस्लिमा का फरीजा है कि लोगों की सही रहनुमाई करें, इन हालात का सही मानों में जायजा लेने और खुद का मुहासबा करने की तरगीब दिलाएं। मोहतरम नाजरीन, ये कानून इलाही है कि कौमों की जिंदगियों में ऐसे सख्त हालात आते हैं जहां इन्हें अपना वजूद खतरे में नजर आने लगता है। बिलखसूस मुसलमान जरूए जमीन पर खालिक कायनात की मर्जियात के नुमाइंदे और उसके अहकाम तशरिया के पाबंद हैं, जो जब वो अपनी मनसबी जिम्मेदारियों को अदा नहीं करते और बेएतदालियों के शिकार होकर ज्यादा हक से हटने लगते हैं, तो इनके इर्द गिर्द हालात का घेरा तंग कर दिया जाता है ताकि वो अपने बेराह रवि को छोड़कर मर्जी हक के ताबे हो जाए। और कभी नामुसाद हालात इसलिए भी आते हैं ताकि आजमाइश की भट्टी में डालकर देख लिया जाए कि आया वो सब्र सबाब कदमी के तकाजों को पूरा करते हैं या उनके पाए इस्तकामत में लग्जिश आती है। अल्लाह ताला का फरमान है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون اور ہم ضرور تمہیں خوف و خطر فاقہ کشی جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے تمہاری آزمائشیں کریں گے ان حالات میں جو صبر کریں اور جب کوئی مصیبت پڑے تو کہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ ہی کہیں اور اللہ ہی کی طرف ہمیں پلٹ کر جانا ہے تو انہیں خوشخبری سنا دیجئے ناظرین ہماری ذمہ داریاں موجودہ دور میں ہمارے ذمہ داریوں کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے ایک انفرادی ذمہ داریاں اور ایک اجتماعی ذمہ داریاں سب سے پہلے ہم انفرادی ذمہ داریوں کو موضوع سخن بنائیں گے اس لیے کہ اجتماعیت کی بقا اور تحفظ دراصل انفرادیت پر ہی منحصر ہے ورنہ صحیح معنوں میں اجتماعیت کا وجود ہی ناممکن جس قوم میں ذمہ داریوں کا احساس نہ ہو وہ کبھی قوم ترقی اور عروج کا خواب نہیں دیکھ سکتی ہم دوسروں ہی کو ہمیشہ دوش ٹھہراتے ہیں دراصل اپنی ایسا ٹھہرانا دراصل اپنی کوتاہیوں کو چھپانے کے مترادف ہے اس کی اہمیت کے پیش نظر میں اس درس کو صرف انفرادی ذمہ داریوں تک ہی محدود ہوں گا محترم ناظرین انفرادی ذمہ داری سے بات پھر ذاتی اصلاح اور ذاتی تربیت ہے ہر انسان صالح بن جائے تو ایک پاکیزہ اور صالح معاشرہ وجود پذیر ہوگا اسی لیے ہر انسان کو سب سے پہلے اپنی ذات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے دوسروں کی اصلاح اور تربیت سے پہلے اپنی ذاتی اصلاح اور تربیت کا ہی حکم دیا تھا سورہ علق مدثر مزمل کی ابتدائی آیات کے مخاطب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تھی بعض اوقات امت کے رہنمائی و اصلاح کے لیے بظاہر آپ ہی کو مخاطب کیا گیا الغرض آپ کی نبی زندگی اس کی آئینہ دار ہے اور آپ نے امت کو بھی یہی تعلیم دی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم رب کی رضا و خوشنوئی کی سند صحابہ اکرام کو دراصل ان نفوس قدسیہ کی اپنے ذاتی اصلاح و تربیت کی بنیاد پر ہی ملی یعنی دین اسلام کی تعلیمات پر وہ کما حق و عمل پیرا ہو گئے ذاتی اصلاح ذاتی فساد پر ہی الہی قانون میں تبدیلی رونمائی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ لا یغیر ما بهم حتى یغیر ما بانفسهم واذا اراد الله بقوم اراد الله بقوم قوم سوء فلا مرد له وما لهم من دونه من وال حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالی کسی قوم کے حال کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنے اوصاف میں تبدیلی نہیں لاتی اور جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کی شامت لانے کا فیصلہ کر لے تو پھر کسی کی ٹال نہیں ٹل سکتی نہ اللہ کے مقابلے میں ایسی قوم کا کوئی حامی اور مددگار ہو سکتا ہے محترم ناظرین اس آیت میں قابل غور بات یہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا حتی یغیر ما بانفسہ یعنی یہاں تک کہ وہ اپنی ذاتی زندگی کو نہ بدلیں مطلب یہ ہے کسی قوم کی اچھی یا بری حالات کی تبدیلی ان کی ذاتی زندگی کی تبدیلی پر منحصر ہوتی ہے اگر وہ خوشحال زندگی سے منسلک ہیں اور جب تک اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کی قدر کرتے رہیں گے یہ نعمتیں باقی رہیں گی جب یہ ناشکری کریں گے تو نعمتیں چھین لی جائیں گی اسی طرح اگر ناگفتہ برے حالات کا سامنا ہو جب تک اپنے اعمال سیئہ سے بعد نہیں آئیں گے ان حالات سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں اور اگر اللہ تعالی سے رجوع و انابت کی راہ اپنائی جائے اور اس کی بندگی کو اختیار کیا جائے اللہ تعالی انہیں خوشحال زندگی میسر کر سکتا ہے اور حالات کی تبدیلی اللہ تعالی کے ارادے اور مشیت ہی سے ہوتی ہے اللہ تعالی کا فرمان ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ
فليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. اور ہم ان دنوں کو لوگوں کے درمیان عدل بدل کرتے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جاننا چاہتا ہے کہ کون ایمان والے ہیں اور وہ تم میں سے بعض کو شہادت کا مرتبہ دینا چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو پسند نہیں فرماتا. محترم ناظرین, اس آیت کی تفسیر میں امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں, یعنی ہم کبھی تمہارے دشمنوں کو تم پر غالب کر دیتے ہیں کیونکہ اس میں ہماری طرف سے کوئی نہ کوئی مصلحت حکمت ضرور ہوتی ہے, جبکہ انجام کار فتح و نصرت مسلمانوں ہی کی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, اور تاکہ ایمان والوں کو ممتاز کر دے. یہ دراصل وحد کے حالات کے متعلق ہے جس میں مسلمانوں کو نصیحت کی جا رہی ہے. اس سے پہلی بات تو یہ معلوم ہوتی ہے حالات کی تبدیلی اللہ تعالیٰ کی اجازت ہی سے رونما ہوتی ہے, اور دوسری بات اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت کار فرما ہوتی ہے. مثلا آزمائش یعنی ایمان جانچنے کا پیمانہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتن الذین من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين ام حسب الذين يعملون السيئات ان يسبقونا ساء ما يحكمون. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ بس اتنا کہنے پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لائے اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا, حالانکہ ہم ان سب لوگوں کی آزمائش کر چکے ہیں جو ان سے پہلے گزرے. اللہ تعالیٰ کو تو ضرور یہ دیکھنا ہے کہ سچے کون ہیں اور جھوٹے کون, اور کیا وہ لوگ جو بری حرکتیں کر رہے ہیں یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ وہ ہم سے بازی لے جائیں گے. یہ لوگ بہت بڑا غلط فیصلہ کر رہے ہیں. محترم ناظرین, تیسری حکمت یہ بھی ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اس بڑے عذاب سے پہلے ہم دنیا میں کسی نہ کسی چھوٹے عذاب کا مزہ انہیں چکاتے رہتے ہیں, شاید کہ یہ اپنی باغیانہ روش سے باز آ جائیں. اس آیت کی تفسیر میں امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا عذاب سے مراد دنیا کے مصائب, بیماریاں, آفتیں اور آزمائشیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مبتلا کرتے رہتا ہے, وہ اس کے توبہ کر لیں. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, اور ہم ان کو اچھے اور برے حالات سے آزمائش میں مبتلا کرتے رہے کہ شاید وہ پلٹ کر آئے. یہ آیت اگرچہ کہ بنو اسرائیل کے متعلق ہے لیکن جن سیئات حسنات سے اللہ تعالیٰ ان کی آزمائش کی تاکہ رجوع و انابت اختیار کرے, وہی قانون الہی اس امت پر بھی منطبق ہوتا ہے. یہ صرف بنو اسرائیل کے لیے خاص نہیں. بہرحال حالات چاہے جیسے بھی ہوں, حالات میں تبدیلی لانے کے لیے ہمارے پاس اپنا استوار قائم کیے بغیر کوئی چارہ نہیں. سبھی کو اللہ ہی انتہائی نا گریز ہے. محترم ناظرین, انفرادی ذمہ داریاں بے شمار ہیں, چلیے ایک ایک کر کے آپ کے سامنے گوش گزار کرتا ہوں. سب سے پہلی ذمہ داری ہم پر یہ عائد ہوتی ہے کہ ہم اللہ تعالی سے اپنا تعلق جو ہے جوڑیں. تعلق باللہ اس کا مطلب کیا ہے؟ ذاتی اصلاح کے باب میں سب سے پہلا نمبر تعلق باللہ یہ ہے کہ آج جن حالات کا ہمیں سامنا ہے ان حالات کو بدلنے یا تبدیل لانے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. اس لیے
कि हर शर और खैर का खालिक अल्लाह ताला ही है, कायनात की तदबीर और तहकीम अल्लाह ताला ही फरमाता है। अल्लाह ताला का इरशाद आली है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والارض والذين كفروا بايات الله اولئك هم الخاسرون। अल्लाह ताला हर अल्लाह हर चीज का खालिक है और वही हर चीज पर निगहबान है। जमीन और आसमानों के खजानों की कुंजियां उसी के हाथ में, उसी के पास हैं। और जो लोग अल्लाह ताला की आयात से कुफ्र करते हैं वही घाटे में रहने वाले हैं। नाजरीन, ताल्लुक बिल्लाह के बेशुमार असबाब व वसाइल हैं, चंद मैं आपके सामने गोशगुज़ार करूंगा। इल्म तौहीद, नंबर एक इल्म तौहीद। इंसान जब तक अपने खालिक की हकीकी अपने परवरदिगार को ना पहचाने, इससे सही मानों में ताल्लुक अल्लाह ताला से वो कैसे कायम कर सकता है। इस बाब में ताल्लुक दो तरह का है, एक अल्लाह उसके बंदे के दरमियान, ये ताल्लुक तो पैदाइश से पहले ही कायम है और ये अब तक कायम रहेगा। हमारी तखलीक उला, रहम मादर, अय्याम हमल, माँ की पेट की जिंदगी जिसको कहा जाता है, हयात दुनवी जिससे हम गुजर रहे हैं, हयात बरज़खी कब्र की जिंदगी, और हयात रवी पर मुहित, और दूसरा ताल्लुक बंदे उसके दरमियान का है। और यही ताल्लुक की दुरुस्तगी अल्लाह ताला चाहता है। अंबिया और रसूल की बेसत, कुतुब समाविया का नुजूल, उलमाए इकराम का वजूद, सब इसी ही के लिए है, ताकि उसके बंदे सही मानों में उसी ही के होकर रहें। इसके लिए अलावा किसी और से अपना ताल्लुक बंदगी कायम न करें। अल्लाह ताला फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, बस ऐ नबी खूब जान लो, यानी इल्म हासिल करो, अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत का मुस्तहक नहीं। ये खिताब बज़ाहिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, दर पर्दा पूरी उम्मत इससे मुखातब है। एक जगह अल्लाह ताला फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इल्ला मन शहीदा बिल हक वहुम यालमून, इल्ला इनके कोई इल्म की बिना पर हक की शहादत दे। मोहतरम नाजरीन, इल्म की दो किस्में, एक फर्ज आयन है और दूसरा फर्ज किफाया है। जो इल्म फर्ज आयन है वो शरीयत यानी दीन इस्लाम का इल्म है, और इसी इल्म के ताल्लुक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म शरई दीन का इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। इल्म दीन न हासिल करने की सूरत में लोग अल्लाह ताला को छोड़ करके गैरों से उम्मीद लगाए बैठे और इसी ही की इबादत में मसरूफ है, और उसी को अल्लाह ताला की हकीकी इबादत तसव्वुर करते हैं। मोहतरम नाजरीन, एक दूसरा नंबर दो, ताल्लुक बिल्लाह के असबाब में सब आमाले सालिहा हैं, जो एक बंदे और उसके रब के दरमियान ताल्लुकात को मजबूती पैदा करते हैं। लेकिन आमाल में सरे फहरिस्त वो आमाल हैं जो एक हदीस कुदसी में खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाए, इन सब आमाल को अपना कर हम अल्लाह ताला से अल्लाह ताला के मुकर्रब और महबूब बंदे बन सकते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मन आदाली वलियन फकद आदंतुहु बिल हर्ब वमा तकर्रब इलैया अब्दी बिशै अहब इलैया मिम्मा फ्तरस्तुहु अलैह वमा यज़ालु अब्दी यतकर्रब इलैया बिन नवाफिल हत्ता उहिब्बु इला आखिर हदीस। अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने मेरे किसी दोस्त से वली से दुश्मनी की उसे मेरी तरफ से ऐलान जंग है, और मेरा बंदा जिन जिन इबादतों से मेरा कुर्ब हासिल करता है और कोई इबादत मुझको इससे ज्यादा पसंद नहीं जो मैंने इस पर फर्ज की है, यानी फराइज मुझको बहुत पसंद है, जैसे इल्म हासिल करना, नमाज है, रोजा है, हज है, जकात है, वगैरह वगैरह। और मेरा बंदा फर्ज अदा करने के बाद नफिल इबादतों इबादतें करके मुझसे इतना करीब हो जाता है कि मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ। हजरत, वक्त की किल्लत के पेश नजर माजरत के साथ आप कहूंगा कि मैं अहदीस को अपने महल इस्तिशाद के तौर पर ही बयान करूंगा।
फराइज में मोहतरम नाज़रीन, फराइज में नमाज अव्वल दर्जे में, इसलिए इसकी अहमियत भी ज्यादा है। दुनियावी व उखरवी फलाह बहबूदी का सबब नमाज ही को बताया गया। अल्लाह ताला फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, फिर आगे फरमाया والذين هم على صلواتهم يحافظون, अहले ईमान कामयाब हो गए जो अपनी नमाज में खुशू खुजू इख्तियार करते हैं, और आगे फरमाया और अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। कामयाबी सिर्फ अहले ईमान ही की होती है। अहले ईमान की सिफात का तज़किरा करते हुए अल्लाह ताला ने सबसे पहली सिफत नमाज के एहतमाम की बतलाई है, और आगे फरमाया और नमाज की हिफाजत करते हैं। हिफाजत का मतलब वक्त पर किताब व सुन्नत के मुताबिक खुशू खुजू के साथ अदा करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को बहुत ज्यादा अहमियत दी। वक्त इंतकाल आपने फरमाया नमाज नमाज नमाज, और इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी अहमियत को बताते फरमाया जिसने नमाज बजमात अदा की अल्लाह ताला के जुम्मे में होता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सल्ला सुबह फहु फी ज़िम्मतिल्लाह, और तबरानी की रिवायत में मन सल्ला सलातल من صلى جماعه الصبح فهو في ذمه الله فلا يتبعنكم الله بشيء من ذمته, जिसने फजर नमाज पढ़ ली तबरानी की रिवायत में जमात के साथ पढ़ ली वो अल्लाह ताला की पनाह में है, फिर इस बात का ख्याल रखो कि अल्लाह ताला इसकी पनाह तोड़ने की वजह से तुम्हारे दर पे ना हो जाए। नाज़रीन इस बाब में तिर्मिजी की एक रिवायत भी मद्देनजर रखनी चाहिए। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कुंत खल्फन खल्फ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमन फक़ाल या गुलाम इन्नी उअल्लिमुका कलिमात यहफ़िज़ुल्लाहु यहफ़िज़ुका तजीदहु तुजाहक इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह व इज़ा इस्तअनता फ़स्तअन बिल्लाह वअलम अन्नल उम्मा लव इज्तमअत अला अन यन्फ़उका बिशैइन लम यन्फ़उका इल्ला बिशैइ क़द कतबहुल्लाहु लक ولا اجتمعوا الا يزروك بشيء لم يزروك الا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الاقلام وجفت الصور। मैं एक दिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सवारी पर पीछे था, आपने फरमाया ऐ लड़के बेशक मैं तुझे चंद अहम बातें बतलाने जा रहा हूँ, तुम अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो वो तुम्हारी हिफाजत फरमाएगा, तो अल्लाह ताला के हुकूक का तुम ख्याल रखो तो तुम उसे अपने सामने पाओगे, जब तुम कोई चीज मांगो तो सिर्फ अल्लाह ताला से मांगो, जब तुम मदद चाहो तो सिर्फ अल्लाह ताला से मदद तलब करो, और जब बात जान लो कि अगर सारी उम्मत भी जमा होकर तुम्हें कुछ नफा पहुंचाना चाहे तो वो तुम्हें इससे ज्यादा कुछ नफा नहीं पहुंचा सकती जो अल्लाह ने तुम्हारे रखा है। अगर वो तुम्हें कुछ नुकसान पहुंचाने के लिए जमा भी हो जाए तो सारे लोग मिलकर इससे ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा सकते जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिख दिया है। कलम उठा ले गए और सहीफे खुश हो गए, तकदीर के सहीफे खुश हो गए। इंतहाज़िमुश्शान और ज़िल्नुक़द्र नसीहत है। अल्लाह ताला की हिफाजत से मुराद उसकी हुदूद और उसकी हिफाजत है जो उसके अवामाई से इज्तनाब करने से मुकम्मल होती है, जिसका लाजमी तकाजा यह है कि दीन का इल्म इस कदर हासिल किया जाए कि तमाम इबादत मामला शरीयत के मुताबिक अंजाम पाए, जुमला उमूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका का रंग हो, न कि हवाए नफ्स और बिदात और खराफात का। अगर हम इसमें कामयाब हो जाएं तो अल्लाह ताला सिला और जजा के तौर पर हमारी हिफाजत फरमाएगा, और हिफाजत दो तरह की है, एक दुनियावी मसाले यानी अकल व नस्ल जान और माल अहल व अयाल की हिफाजत। अल्लाह ताला फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व औफू बिअहदी औफू बिअहदिकुम व इय्याय फरहबून, और तुम इस अहद को पूरा करो जो तुमने मुझसे किया था, और मैं उस अहद को पूरा करूंगा जो मैंने तुमसे किया, और मुझे से डरते रहना। मोहतरम नाज़रीन अल्लाह ताला के ऐसे बेशुमार लश्कर हैं जिनको हम नहीं जानते, व जुनूदन लम तरुहा, अल्लाह ताला फरमाता है लहु मुअक्किबातुन मिन बैनि यदैही ومن خلفه يحفظونه من امر الله, हर शख्स के आगे पीछे उसके मुकर्रर किए हुए निगरान लगे हुए हैं जो
जो अल्लाह के हुक्म से उसकी देखभाल कर रहे हैं। नाजरीन, अल्लाह ताला अहले ईमान को इन उमूर का हुक्म देता है जो उनके ईमान का तकाजा है, यानी अल्लाह ताला उसके रसूल की आवाज पर लब्बैक कहें और अल्लाह ताला उसके रसूल ने जो हुक्म दिया उसकी तामील में सब्त करें और इन्होंने जिस चीज से रोका है उससे बाज रहें। एक मिसाल के जरिए से मैं दो मिसाल के जरिए से वजाहत करूंगा कैसे अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाता है। शरीय हुदूद की पाबंदगी से अल्लाह ताला हिफाजत हमारी फरमाएगा। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को शाह मिस्र की मलिका ने दावत गुनाह दी तो इसकी कबूल से इनकार कर दिया और अल्लाह ताला ने इस सबर पर इनका ये सब इख्तियारी था उनकी हिफाजत फरमाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वरावदतहु अल्लती हुवा फी बैतिहा नफ्सी वगल्लकत अल-अबवाब वकालत हैत लक क़ाला माअज़ल्लाह إن ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عباد المخلصين عباد المخلصين جس عورت کے گھر میں وہ تھے وہ اس پر روڑے ڈال رہنے لگی اور ایک دو دروازے بہت دروازے بند کر کے بولی آج جا یوسف علیہ السلام نے فرمایا मेरे रब जे अच्छी मंजिलत बख्शी और मैं ये काम करूं। अल्लाह ताला ऐसे जालिमों को कभी ऐसे जालिम कभी पना नहीं फला नहीं नहीं पाया करते। वो इसकी तरफ बढ़ी और यूसुफ अलैहिस्सलाम भी उसकी तरफ बढ़ जाते अगर अल्लाह ताला के यानी रब के बुरहान को ना देख लेते। अल्लाह ताला फरमाता है इसी तरह हुआ ताकि हम उससे बुराई और बेहयाई को हटा दें, बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से थे। हजरत नाजरीन, इंसान अगर गुनाह मासियत से बचने का मुकम्मल इरादा कर ले और उसकी बचने की थोड़ी भी कोशिश करे तो अल्लाह ताला की पूरी मदद आ जाती है और वो उसे पूरे गुनाह से बचा लेता है। और अगर किसी का कोई गुनाह से बचने का इरादा ही ना हो, बस दुआओं पर इक्तफा करता है, ऐ अल्लाह ताला मुझे गुनाह से बाज रख, आखिर अल्लाह ताला उसे गुनाह से कैसे बचाए क्योंकि उसने तो गुनाह से बचने की कोशिश ही नहीं की। अल्लाह ताला इंसान की नीयतों इरादों को देखता है, महज आरज़ुओं से कुछ हासिल नहीं होता। प्यार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, वल आजिस मन तबअ नफ्सहु हवा व तमन्ना अल्लाह, यानी आजिस बेवकूफ जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करार दिया जो सिर्फ उम्मीदों पर तकिया किए बैठा होता है और नफ्स की ख्वाहिशात के पीछे लग जाता है। दूसरी मिसाल हदीस गार के नाम से मशहूर है, आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि बनू इसराइल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनू इसराइल के जमाने का एक वाकया तवील वाकया जिक्र फरमाया। तीन आदमी रास्ते से गुजर रहे थे, बरसात होने की वजह से अचानक के गार में चले गए। अल्लाह ताला का करना यह था, बड़ा चट्टान आकर के मुंह पे बैठ गया, उन तीनों ने हटाने की कोशिश की, न हटे तो तीनों मिलकर के कहने लगे, अल्लाह की कसम इस मुसीबत तो सिर्फ दिला सकती, बेहतर यह है कि हम अब हर आदमी हम में का हर आदमी अपने किसी ऐसे अमल को बयान करके दुआ करे जिसके बारे में उसे यकीन हो कि वो खालिस अल्लाह ताला की रजा मंदी के लिए किया था। चुनांची एक ने दुआ फरमाई, अल्लाह ताला तू खूब जानता मैं एक मजदूर था जिसने एक फरख यानी तीन सा चावल की मजदूरी पर मेरा काम किया था, लेकिन वो गुस्सा आकर आदमी चला गया, अपने चावल छोड़ गया, फिर मैंने उस एक फरख चावल को लिया और उससे काश्त की, इससे इतना कुछ हो गया कि मैंने पैदावार में से गाय बैल खरीदे। इसके बाद बहुत दिन बाद वो शख्स मजदूर शख्स दोबारा मेरे पास लौट करके अपनी मजदूर लेने के लिए आया तो मैंने कहा ये गाय बैल सब तुम्हारे हैं, लेकर चले जाओ। तो उसने कहा मेरा तो सिर्फ एक फर्क चावल तुम पर होना देना वाजिब था, मैंने इससे कहा कि सब गाय बैल ले जाओ क्योंकि इसी एक फर्क की आमदनी। आखिर वो गाय बैल लेकर के चला गया। ऐ अल्लाह, फिर कहने लगा, बस ऐ अल्लाह अगर तू जानता है कि ईमानदारी मैंने सिर्फ तेरे डर से की है तो इस गार का दरवाजा मुझे खोल दे। सितर नाजरीन, दो और शख्स थे जिसने अपने माँ बाप की
खिदमत के तौर पर हमेशा दूध पिलाया करता था, बकरियों का दूध लाना पिलाना। एक मरतबा इत्तेफाक से वहां के बकरियां चराते हुए दूर चले गए, वापस आने में देर हो गई, आने तक बच्चे बीवी सब सो गए थे, माँ बाप भी सो गए। बकरी वगैरह का दूध धो करके ला करके पिलाना चाहा तो क्या देखा कि माँ बाप सो चुके। मैंने सुबह तक इंतजार किया और इन्हें उठाना भी नामनासी समझा। ऐ अल्लाह, ये काम मैं सिर्फ तेरी रजामंदी के लिए किया हूँ। तो अल्लाह, अगर मैंने इस रजामंदी ही के लिए किया है तो अल्लाह इस चट्टान को दूर कर दे। अल्लाह तबारक तआला ने चट्टान को और थोड़ा हटा दिया। इसी तरह से एक तीसरा इंसान भी है, तीसरा शख्स यूं दुआ की, जिसने एक तीसरा आदमी वो भी था जिसने कहा कि अल्लाह ताला मेरे चचाजाद एक बहन थी जिससे मैं मोहब्बत किया था और मैं चाहता था कि उससे कुर्बत हासिल करूं। बहरहाल जब मैं उसके करीब गया तो उसने कहा कि अल्लाह ताला से डर, अल्लाह तबारक व ताला से डर। तो उस डर की वजह से मैं वहां से उठ करके चला गया। ए अल्लाह ताला, मैं सिर्फ तेरे डर ही की वजह से उस गुनाह से छोड़ा है। अगर तू जानता है कि मैं सिर्फ तेरे डर ही से गुनाह से बाज आया हूँ, ऐ अल्लाह ताला तो हमें तो हमारे मुश्किल आसान फरमा दे। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने उनकी मुश्किल दूर कर दी और वो तीनों बाहर निकल गए। नाज़रीन, मोहतरम नाज़रीन, इसी तरह इनफरादी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी ज़ाती मुहासबा। एक कंपनी सामान तैयार करती है, पहले उसका बहस बनाती है, मार्केट के रेट के मुताबिक तैयार शुदा सामान की कीमत तय करती है और सामान फरोख्त हो जाने के बाद अपने मुनाफा और खसारे का हिसाब लगाती है। ये सब इसलिए होता है ताकि नफा नुकसान का तखमीना करके तिजारत को सही रुख दिया जा सके। इंसान जिस्म में नफ्स कुदरत का अनमोल तोहफा है जिसका हिसाब और किताब तो कुछ इस अंदाज से होना चाहिए। इसलिए कि इंसान इस दुनिया में एक जिम्मेदार हस्ती बनकर आया। सच तो यह है कि दुनिया और आखरत की सआदत और नेकबख्ती नफ्स की तादीब इस्लाह तज़किया और तत्हीर में है, जबकि नफ्स की शकावत तो बदबख्ती इसमें खराबी मैल खबासत तो नजासत भर देने में। अल्लाह ताला फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها। यकीनन कामयाब हो गया वो आदमी जिसने उसका नफ्स का तज़किया किया और नामुराद हुआ जिसने उसे अपने नफ्स को आलूदा किया, दबा दिया। नफ्स की पाकिजगी तत्हीर ईमान और अमल सालेह से होती है, जबकि इसकी पलीदगी खराबी फसाद कुफ्र और गुनाह की वजह से। लिहाजा एक मुसलमान के जरूरी है कि अपने यौमिया आमाल का जायजा लेता रहे कि उसने अपने रब की मर्जियात के लिए क्या क्या किया, फराइज की अदायगी की क्या नहीं। अगर फराइज में कोताही होती है तो अपने नफ्स को मलामत करे, जज्र व तौबीह करे और उसकी तलाफी की कोशिश करे। अगर सुन्नतों नवाफिल में कोताही पाई जा रही है तो उस कोताही को दूर करे, और अगर इसके अच्छे मामलात नहीं है अपने मामलात को दुरुस्त करे और पाकिजा करे, और अगर गुनाह का रसिया है तो तौबा करे। नदामत इनाबत और इस्तिग़फ़ार के जरिए अपने रब को राजी करें। आज अगर हम अपने जिंदगी का जायजा लें, इंफरादी तौर पर हर मुसलमान अपने जारियों से सुबकदोश नजर आए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा किया था, अगर तुम आयद करदा जिम्मेदारियों से बाज आ जाओगे तो अल्लाह ताला तुम्हें मखसूस अजाबात में मुब्तला कर देगा। मुस्तदरक और इबन माजे की रिवायत है, बड़ी तफसील रिवायत है, मैं सिर्फ महल इस्तिशहाद के तौर पर हदीस को आपके सामने गोशुदा करता हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मुहाजरीन की जमात 5 बातें हैं, जब तुम इसमें मुब्तला हो जाओगे और मैं अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ इस बात से कि तुम इसमें मुब्तला हो जाओ। वो 5 बातें ये हैं। पहली है कि जब किसी कौम में ओपन अलानिया फहश फिस्क व फुजूर जिनाकारी होने लगे तो इनमें ताऊन ऐसी बीमारियां फूट पड़ती हैं जो इनसे पहले के लोगों में न थी।
दूसरी ये बात यह है, जब लोग नाप तोल में कमी करने लग जाते हैं तो कह सारी अशी तंगी और अपने हुक्मरानों की ज्यादती का शिकार होते हैं। तीसरी बात यह है कि जब लोग अपने मालों की जकात अदा नहीं करते तो अल्लाह ताला आसमान से बारिश को रोक देता है, और अगर जमीन पर चौपाए ना होते आसमान से पानी का एक कतरा भी ना गिरता। चौथी बात यह है, जब लोग अल्लाह उसके रसूल के अहद और पैमान को तोड़ देते हैं तो अल्लाह ताला इन पर के अलावा लोगों में से किसी दुश्मन को मुसल्लत कर देता है, वो जो कुछ इनके पास होता है छीन लेता है। पांचवी बात यह है, जब उनके हुक्मरान अइमा अल्लाह ताला के किताब के मुताबिक फैसला नहीं करते और अल्लाह ताला ने जो नाजिम किया उसको इख्तियार नहीं करते तो अल्लाह ताला इनमें फूट और इख्तलाफ डाल देता है। जरा शेख अताउल्लाह साजिद हफीदाहुल्लाह ने शरह की, बड़े अच्छे अंदाज में इसकी शरह फरमाई। बेहयाई के नतीजे में आतिश सुजाक जैसी बीमारियां पैदा होंगी, फिर एड्स हेपेटाइटिस वगैरह की बीमारियां सामने आ गई। कोई माशरा बेहयाई से जितना महफूज है उसी कदर इस पर बीमारियां भी कम पाई जाती हैं। नाप तोल में कमी लालच और हिर्स की वजह से होती है, इससे दूसरों का हक मारा जाता है, इसलिए इसकी सजा भी मारे नुकसान खसारे की सूरत में मिलती है। ज़कात माल में बरकत, ज़कात माल में बरकत का बायस है। जब माशरे में ज़कात देने वाले कम हो जाए तो इसकी सजा में माशरे का रिज़्क रोक लिया जाता है। दूसरों पर रहम करने वाले पर अल्लाह रहम फरमाता है। इसके बरक्स दूसरों को तकलीफ पहुंचाने वाला, इनकी मदद न करने वाला और उनकी मजबूरियों से नाजायज फायदा उठाने वाले पर अल्लाह ताला कभी रहम नहीं फरमाता। इसी तरह से मोहतरम नाजरीन, इनफरादी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी अल्लाह ताला को कसरत से याद करना है। अल्लाह ताला ने मोमिनों को हमेशा कसरत से जिक्र करने का हुक्म दे दिया, और जब मशाकिल मसाइब का सामना हो तो इसकी ताकीद रहती है। जंगे खंदक के मौके पर मुसलमान बड़े परेशान थे, कुरान मजीद ने इनके हालात और कैफियात का कैफियात को इस अंदाज से बयान फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इद जाऊकुम मिन फौकिकुम व मिन असफल मिनकुम वज़ागतिल अब्सार व बलगतिल कुलूबुल हनाजिर व तज़ुन्नून बिल्लाहि ज़ुनूना। जब दुश्मन ऊपर से नीचे से तुम पर चढ़ आए, जब खौफ के मारे तुम्हारी आंखें फतर आ गईं, कलीजे मुंह को आ गए और तुम लोग अल्लाह ताला के बारे में तरह तरह के गुमान करने लगे। आगे अल्लाह ताला ने ताकीद के साथ फरमाया, कसरत से उसे सुबह शाम अल्लाह को याद किया करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरूल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला والذي يسلم عليكم ملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور وكان بالمؤمنين رحيما। اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کو کثرت سے یاد کرو اور صبح شام اس کی تسبیح کرتے رہو, وہی ہے جو تم پر رحمت فرماتا ہے اور اس کے ملائکہ تم پر دعائے رحمت کرتے ہیں تاکہ وہ تمہیں تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے کر آئے, اور مومنوں پر اللہ تعالی بڑا مہربان ہے। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह शाम के ऐसे अज़कार बताए और सिखाए जिनका एहतिमाम किया जाए हर किस्म की बला और मुसीबत से बचा जा सकता है। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इन दुआओं का एहतिमाम करते थे। हजरत उस्मान इब्न अफ़ान रज़ियल्लाहु तआला बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, मन क़ाल बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुरु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा وهو السميع العليم ثلاث مرات, अल्लाह के नाम के साथ जिसके नाम से जमीन और आसमान में कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचाती और वही सुनने वाला और जानने वाला है। क्या दुआ है उसका तर्जमा यह कहे, सुबह तो तुझे सुबह तक अचानक कोई मुसीबत नहीं पहुंचती। दुआ का एहतमाम करने पर आपने फरमाया, इसे अगर कोई कहे तो सुबह तक, सुबह का एहतमाम करे तो शाम तक, शाम में तीन मरतबा इसका एहतमाम करे तो सुबह तक कोई किस्म की तकलीफ नहीं पहुंचती। रावी हदीस
अबू मौदूद रहमहुल्लाह फरमाते हैं, फिर रावी हजरत अबान बिन उस्मान रहमहुल्लाह पर फालिस का हमला हुआ तो आदमी जिसने इसे हदीस सुनी थी ने देखने लगा, नहीं तो अबान ने उससे कहा, मुझे क्या देखते हो? कसम अल्लाह ताला की, न मैंने हजरत उस्मान की तरफ झूठ मंसूब बात की है और न ही हजरत उस्मान ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब किया। लेकिन बात यह है, मैं इस दुआ का एहतमाम करना सुबह में भूल गया, जिसकी वजह से मुझ पर गुस्सा सवार था और गुस्से में दुआ को पढ़ना भूल गया, इसकी वजह से मुझे यह हमला हुआ है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह को करार दे दिया। ला इल्लाह का मतलब जानने के बाद अल्लाह को कसरत से याद करना चाहिए। मोहतरम नाज़रीन, इनफरादी जिम्मेदारी में से एक जिम्मेदारी अल्लाह ताला से दुआएं करना है। दुआ इबादत के साथ साथ मोमिन का हथियार भी है, इसी से मोमिन मुसल्ला होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हर हालातों में, खास करके जब परेशान कुन हाथ हों, और भी दुआ मांगने में संजीदा हो जाया करते थे। चंद दुआओं का आपके सामने गोश्त करता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मा मिन दावतिन यदउ बिहा अल-अब्द अफज़लु मिन अल्लाहुम्म इन्नी अस्अलुकल मुआफात फिद दुनिया वल आखिरा। बंदा जो भी दुआ मांगता है वो इस दुआ से अफजल नहीं होती। हजरत, इसी तरह से सुबह शाम के अज़कार जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका एहतमाम करते थे, उसमें से एक दुआ ये भी है, اللهم اني اسالك العافيه في الدنيا والاخره اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي اللهم استر عوراتي وامن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي واعوذ بعزمتك ان اغتال من تحتي الله من تس الدنيا والاخره میں عافیت کا سوال کرتا ہوں अल्लाह मैं अपने दीन अपनी दुनिया अपने अहल और अपने माल में तुझसे माफी और आफियत का सवाल करता हूँ। अल्लाह मेरी पर्दा वाली चीजों पर पर्दा डाल दे और मेरे खौफ को अमन में बदल रख दे। अल्लाह मेरे सामने से मेरे पीछे से मेरे दाएं तरफ से मेरे बाएं तरफ से मेरे ऊपर से मेरी हिफाजत फरमा और मैं इस बात से तेरी अजमत की पनाह चाहता हूँ कि अचानक अपने नीचे से हलाक कर दिया जाऊं। इसी तरह से बेहतरीन दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका एहतमाम करते थे, ये आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामतिल्लति ला युजाविज़ुहुन्न बर वला फाजिर मिन शर्र मा खलक बर व दर मिन शर्र मा यंज़ुरु मिन समाई व मिन शर्र मा यअरजु फिहा व मिन शर्र मा दरा फिल्लज़ मिन शर्र मा यखरुजु मिन्हा व मिन शर्र फितन लैल व नहार व मिन शर्र من شر فتن الليل والنهار ومن كل تارق الا تارق يطرق به خير يا رحمان। इसी तरह से नाजरीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आदमियों के दिलों दिल परवरदिगार की दो उंगलियों के बीच में है, जिसे अल्लाह ताला चाहता है उसे बदलता है फेरता है। आपने फरमाया, अल्लाहुम्मा मुसर्रिफुल कुलूब सर्रिफ कुलूबना अला ताअतिक, ऐ अल्लाह दिलों के फिराने वाले हमारे दिलों को फेर दे अपने इताअत पर। मोहतरम नाज़रीन, इनफरादी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी ये भी है, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से रहनुमाई लें, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें आपकी जिंदगी को हमारे लिए उस्वा और नमूना बनाया। अल्लाह ताला का इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लक़द काना लकुम حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا। दर हकीकत तुम लोगों के लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी में एक बेहतरीन नमूना है, हर उस आदमी के लिए जो अल्लाह यौम आखिरत का उम्मीदवार हो और कसरत से अल्लाह ताला को याद करे। मोहतरम नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की जिंदगी में तीन महाज पर काम किया, एक दावत अल्लाह, इसी पर आपने सारा जोर लगा दिया। अल्लाह ताला के फजल व करम से बेशुमार साहब और साहबियात ईमान लाए। और दूसरा काम वहदत
यानी ईमान वालों में, ईमान लाने वालों में एक जहती पैदा करना है, और तीसरा काम हुस्न अखलाक, या हम उसको खिदमत खल्क भी कह सकते हैं। जब मुशरिकीन की जानिब से इजाएं तकलीफें बढ़ने लगी, हर किस्म के तकालीफ मशाकिल से आपको दो चार करने लगे, इसके जवाब के तौर पर या उसके मुकाबले में अल्लाह ताला ने आपको हुस्न अखलाक का हथियार दिया था। अल्लाह ताला का इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला तस्तविल हसनतु वला सय्या इदफा बिल्लती ही अहसन फइदा अल्लज़ी बैनक व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीउन हमीम। ऐ नबी, नेकी और बदी बराबर नहीं हो सकते, तुम बदी को इस नेकी से दूर करो, दफा करो जो बेहतरीन हो। तुम देखोगे तुम्हारे साथ जिसकी अदावत पड़ी हुई थी वो जिगरी दोस्त बन जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत के मिस्ताक हैं। नबुव्वत से पहले ही आपके औसाफ हमीदा का तज़किरा हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला इन अल्फाज़ में फरमाया, अल्लाह والله لا يضيق الله ابدا انك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق। يعني نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کے نزول کے بعد پریشانی کے عالم میں اپنے گھر آئے, اہل خانہ کو آگاہ کیا, تو آپ کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تسلی دیتے ہوئے فرمایا, اللہ تعالی آپ کو کیسے ضائع کر سکتا ہے, یعنی ہرگز ضائع نہیں کرے گا, इसलिए कि आप में ये सिफात पाई जाती है। पहली सिफत ये कि आप सिला रहमी करते हैं, दूसरी है कि बेकसूर का बोझ उठाते हैं, तीसरी है कि बेकसूर लोगों की किफालत करते हैं, और चौथी सिफत यह है कि आप हमेशा हक बात की अयानत के लिए तैयार रहते हैं। मोहतरम नाजरीन, एक मिसाल और है। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी घराने के एक लड़के की बीमार होने पर इयादत करने के लिए चले गए। इयादत के दौरान बीमार लड़के से कहा, ऐ लड़के, इस बात की गवाही दो कि अल्लाह ताला के अलावा कोई माबूद वरख नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। लड़के ने अपने वालिद को देखा, मतलब अपने वालिद से इजाजत तलब कर रहा हो। वालिद ने इस बात में सर हिलाया तो उसने लड़के ने कलमे तौहीद का इकरार कर लिया, अल्लाह के रसूल, अभी थोड़ी दूर गए भी नहीं थे, ये खबर पहुंची कि वो इंतकाल हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की तारीफ और बड़ाई बयान फरमाई और कहा, अल्लाह ताला ने एक और जान को जहन्नम से आजाद फरमाया। सर नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला ने तालिफ़ें कल्ब का भी जिक्र फरमाया कि इसके जरिए से दावत-ए-इल्लाह में बड़ी मदद मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह तौबा के अंदर इसका जिक्र फरमाया। इसी तरह से फितनों के जमाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम हजरत उबाय इब्न आमिर रज़ियल्लाहु तआला को नसीहत करते फरमाया, नसीहत कर रहे थे, नसीहत का उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, मन नजा, ऐसे फितनों का जमाना होगा, परेशानियां होंगी, तो हम कैसे नजात हासिल करेंगे। आपने फरमाया, अमसिक अलैका लिसानक, अपनी जबान को काबू में रखो, वली यसअका बैतक, अपने घर में रहा करो, वबकी अला खतियतिक, अपने खताओं पर आंसू बहाया करो। आज के फितन परवर जमा दौर के अंदर इस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत पर अमल करेंगे, बेशुमार फितनों से हम बच सकते हैं। इसी तरह मोहतरम नाजरीन, इनफरादी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी ये भी है, तक्वा सब्र इस्तेकामत इख्तियार करें। अल्लाह ताला ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला तुबलाउन्ना في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرة وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. سيطرة فرمايا, وإن تصبروا وتتقوا لا يزوركم كيدهم شيئا إن الله بما تعملون محيط. سيطرة الله تعالى فرماتا, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن تينوں کا تعلق ضبط نفس ہے, یعنی خود کو قابو میں رکھنا, یعنی اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر خود کو جمع دینا, اس کی معصیت سے خود کو بچا کے رکھنا. ہمارے زندگی کے متعلق
उसके किए गए फैसले पर राजी हो जाना, इसी का नाम तक्वा, सबर और इस्तेखामत है। और जब्त नफ्स का ताल्लुक इंसान के दिल से, चले मुख्तसर तौर पर मैं आपके सामने बातें में जिक्र कर देता हूँ। शेख नासिर रहमान रहमानी हफीज़हुल्लाह बड़े आलिम दीन हैं, फरमाते हैं इंसान दिल इंसान जिस्म का बड़ा अजीम और हसास हिस्सा है। दिल की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम के तमाम आमाल का दारो मदर नीयतों पर है, और नीयत का महल मस्कन जाय करार इंसान दिल है। इंसान के सर गुनाहों के इंसान के गुनाहों के असरात की अलगार उसके दिल पर बड़े मजबूत तरीके से होती है, और गुनाह के असरात दिल पर मुख्तलिफ नौयत से वारिद होते हैं। पहला नंबर एक, सबसे पहला असर इंसान के दिल पर यह होता है, दिल में खजी और टेढ़पन पैदा हो जाता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया फलम्मा ज़ागु अज़ागल्लाहु कुलूबहुम वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन, फिर जब उन्होंने टेढ़ी इख्तियार की तो अल्लाह ताला ने भी उनके दिल टेढ़े कर दिए, अल्लाह फासिकों को भी हिदायत नहीं देता। इसीलिए मोहतरम नाज़रीन एक कुरान मजीद की दुआ भी है जिसे हम बार बार उसका एहतमाम करना है, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। एक और असर गुनाहों का दिल पर यह होता है कि दिल बड़ा ही कलक और इस्तराब महसूस करता है, उसके दिल में परेशानियां घर करने लग जाती हैं, सुकून और इत्मीनान उस शख्स का खो जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार रहो अल्लाह की याद ही से इन दिलों को नसीब इत्मीनान नसीब होता है। गुनहगार का दिल चूंकि जिक्र इलाही से दूर होता है लिहाजा इत्मीनानियत और तस्कीन हासिल करना नहीं पाता, जो ज़ाकिरीन अल्लाह ताला को हासिल होती है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते अश्शैतान जाकिबुन अला इब्ने आदम फ़ैदा सहा व गफल वैदा ज़कर अल्लाहु खनस, इंसान शैतान इंसान के दिल के साथ चिमटा हुआ है, बस जब इंसान गाफिल हो जाता है तो शैतान उस पर हमला करता है, और जब अल्लाह ताला को याद करता है तो वो सुकड़ जाता है। इसी तरह नाजरीन नंबर दो तीन, दिल पर वारिद होने वाले असरात में से एक असर ये भी है, मुस्तकिल गुनाह से एहसास खता इंसान के दिल से जाता रहता है, गुनाह उसकी नजर में हकीक और मामूली हो जाता है, और इब्तिदा में जो गुनाह नापसंदगी उसको होती थी वह गुनाह मुसलसल करने की वजह से वो खत्म हो जाती है। जैसे कि ज़र्बुल मसल है इदा कसरल मसास ज़ारल एहसास, जब कोई चीज कसरत के साथ आमने सामने आती रहे तो उसकी मौजूदगी का एहसास खत्म हो जाता है, और ये अलामत हद दर्जे खतरनाक और हलाकत खेज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान है मोमिन अपने गुनाहों को ऐसे महसूस करता है जैसे वो किसी पहाड़ के नीचे बैठा है और डरता है कि कहीं उसके ऊपर न गिर जाए, बदकार अपने गुनाहों को मक्खी की तरह हल्का समझता है, वो उसके नाक के पास से गुजरी तो उसने अपने हाथ से उसके इशारा कर दिया। मोमिन बंदा अपने गुनाहों को ऐसे समझता है जैसे किसी पहाड़ के नीचे बैठा हो। इसी तरह मोहतरम नाज़रीन गुनाहों के दिल पर असरात में से इंतहाई खतरनाक दर्जा यह है, गुनाह की कसरत के बायस गुनहगार का दिल जंग आलूद हो जाता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, और आलूदगी उसको मजीद पैदर पे गुनाह पर उबार देती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी मिसाल कुरान मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, बंदा जब कोई गुनाह करता है तो उसके दिल में एक सिया नुक्ता पड़ जाता है, फिर जब वो गुनाह को छोड़ देता है इस्तिग़फ़ार और तौबा करता है तो उसके दिल की सफाई हो जाती है, सिया धब्बा मिट जाता है, और अगर वो गुनाह दोबारा करता है सिया नुक्ता मजीद फैल जाता है यहाँ तक कि पूरे दिल पर छा जाता है, और यही वो रान कुरान मजीद में जिक्र किया गया। इस आयत का मतलब ये
हरगिज नहीं बल्कि दरअसल इनके दिलों पर उनके बुरे आमाल का जंग चढ़ चुका है। इसी तरह से नाजरीन ये बहुत ही बेहतरीन मिसाल के जरिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बात समझाई। अंदरजे बाला मिसाल बड़ी हौलनाक है। दिल सिया औंधे मुंह पर पड़ा हुआ पहले के मानन होता है। उसका माना यह है कि जिस तरह पहले में जो चीज भी हो पानी दूध कोई भी मशरब वगैरह अगर इस पहले को उल्टा कर दिया जाए तो गिर जाती। इसी तरह सिया दिल के मालिक शख्स के दिल में जिस कदर भी ईमान की रोशनी थी वो दिल के सिया होने के बाद दिल में नहीं रहती बल्कि उसका दिल हर किस्म की नेकी और अच्छाई से खाली हो चुका होता है। इसी तरह मोहतरम नाज़रीन इज्तिमाई जिम्मेदारियों में से इनफरादी जिम्मेदारियों में से जिम्मेदारी ये भी है नेकी का हुक्म दें और बुराई से रोकें। अल्लाह के नबी कुरान मजीद में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में इस पर बड़ा जोर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम जरूर नेकी का हुक्म देते रहो बुराई से रोकते रहो वरना अल्लाह करीब है कि अल्लाह ताला तुम पर अजाबात में मुब्तला कर दे और तुम अल्लाह ताला से दुआ मांगो अल्लाह ताला तुम्हारे दुआओं को कबूल नहीं फरमाएगा। इसी तरह जंगे उहद के मौके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद सहाबा इकराम एक जगह पर मुकर्रर किया और कहा था जंग किसी भी हालत से हो जाए फतह हो या शिकस्त हो नहीं हटना लेकिन अल्लाह के फजल करम से इब्तदाई मरहले में मुशरिकीन भाग में सहाबा इकराम जो रुके हुए खड़े हुए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किया था वो तक नीचे आ गए। बाद में उनको नीचे आने की वजह जंग का माहौल बदल गया। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु जो भी मुसलमान कर दिया जानते सहाबा इकराम पे माने नुकसान हुआ और नाफरमानी का खामियाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ और शिद्दत दुश्वार बना आपके दंदान मुबारक शहीद हो गए। इसी तरह से मोहतरम नाजरीन इनफरादी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी ये भी है कि दीनी मजालिस का एहतमाम करें कम अज कम ऐसी महफिल में शिरकत करें जो दीनी तालीम पर मुश्तमिल हो। आज के मौजूदा दौर में ऑनलाइन प्रोग्रामों में शिरकत भी दीनी मजालिस की एक शक्ल है। आइए इस ताल्लुक से कुछ बातें कुरान और सुन्नत की रोशनी में जिक्र के देता हूँ। जैसे इंसान जिंदगी अकेला नहीं सकता उसे लाजिमन तमद्दुनी लेकिन अमूमन हमारे बैठकें गर्चे दुनियावी मसाले के लिए होती हैं दीन इस्लाम ने उससे मना नहीं फरमाया बल्कि हर काम काज के आदाब और उसूल बताए जिनका पास और लिहाज रखना हर मुसलमान पर जरूरी है। इन्हीं कामों में एक काम दीनी मजालिस हैं जिसमें शिरकत करना है और इसके आदाब का ख्याल रखना है। इससे बेशुमार फायदे होते हैं। दीनी मजालिस में शरीक होने से अल्लाह तबारक व तआला हमारे गुनाहों को माफ फरमाता है। एक बड़ी लंबी रिवायत है अल्लाह तबारक व तआला बेशुमार फरिश्तों को इसीलिए पैदा फरमाया कि वो चलते फिरते रहे। अल्लाह तआला ने बेशुमार फरिश्तों को इसीलिए पैदा किया कि रास्तों में फिरते रहते रहे अल्लाह की याद करने वालों को तलाश करते रहते हैं फिर जब ऐसे लोगों को पा लेते हैं जो तो अल्लाह का जिक्र कर रहे होते हैं तो एक दूसरे को आवाज देते हैं आओ हमारा मतलब हासिल हो गया फिर निचले आसमान का अपने परों से घेर लेते हैं हम पर अपने रब की तरफ चले जाते हैं फिर उनका रब उनसे पूछता है हालांकि अपने बंदों को मुतालिक खूब जानता है कि मेरे बंदे क्या कहते थे वो जवाब देते हैं कि वो तेरे तस्वीर पढ़ रहे थे तेरे किबरिया बयान कर रहे थे तेरे हमद बयान कर रहे थे तेरे बड़ाई बयान कर रहे थे। अल्लाह ताला पूछता है क्या उन्होंने मुझे देखा है कहा कि का जवाब दिया कि नहीं अल्लाह की कसम उन्होंने तुम्हें नहीं देखा। इस पर अल्लाह ताला फरमाता है फिर उनका उस वक्त क्या हाल होगा अगर वो मुझे देख लेते फिर जवाब देते कि अगर वो तेरा दीदार कर लेते तो तेरी इबादत और भी बहुत ज्यादा करते तेरे बड़ाई और ज्यादा बयान करते तेरे तस्बीह और ज्यादा बयान करते। अल्लाह ताला दरियाफ्त फरमाता है फिर हम उससे क्या मांगते फरिश्ते कहते हैं कि वो जन्नत मांगते अल्लाह पूछता है कि क्या उन्होंने जन्नत को देखा
आप फरिश्ते जवाब देते हैं कि नहीं अल्लाह की कसम तेरे जन्नत को नहीं देखे। तो अल्लाह ताला मालूम करता है, हालांकि अल्लाह ताला खूब जानता है। फरिश्ते जवाब देते हैं अगर उन्होंने जन्नत को देख लिया होता तो इससे और भी ज्यादा हरीस और उसके ख्वाहिशमंद हो जाते, सबसे बढ़कर उसके तलबगार हो जाते। फिर अल्लाह ताला पूछता है वो किस चीज से पनाह मांग रहे थे, फरिश्ते जवाब देते हैं जहन्नम से। अल्लाह पूछता है क्या उन्होंने जहन्नम को देखा, कहते हैं कि नहीं अल्लाह ताला की कसम उन्होंने जहन्नम को नहीं देखा। अल्लाह फरमाता है अगर जहन्नम को देख लेते तो फरिश्ते कहते हैं वो सबसे आगे होते और सबसे ज्यादा उससे खौफ खाते, दुआएं मांगते। इस पर अल्लाह ताला फरमाता है मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि मैंने इनकी मगफिरत कर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इनमें से इन पर इनमें से एक फरिश्ते ने कहा इनमें फला फला बंदा भी था जो अल्लाह ताला से याद करने वालों में से नहीं था बल्कि वो किसी जरूरत की वजह से यहाँ पर आया हुआ था। अल्लाह ताला फरमाता है ये वो लोग हैं जिनकी मजलिसों में बैठने वाला कभी ना मुराद नहीं होता। नाजरीन चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने गुजा कर दिया। इस ताल्लुक से और भी बातें और भी जिम्मेदारियां हो सकती हैं, मैं मुख्तसरन आपके सामने चंद बातें पेश कर दी। जो कुछ अच्छाई है वो अल्लाह ताला की तरफ से है और जो कुछ खता लगजिशें वो अल्लाह ताला से नहीं बल्कि मेरी जात से शैतान की तरफ से। मैं कमाल का दावा नहीं करता, बस मैं इसी पर इक्तफा करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेइंतहा शुक्र गुजार हूँ कि उसने मुझ जैसे अखीर बंदे को आपके साथ प्रोग्राम में शरीक होकर कुछ कहने और सुनने का मौका दिया। और मैं जिद्दा दावा सेंटर के जिम्मेदारों और मुंतजमीन का तहे दिल से शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस महफिल में शिरकत का मौका दिया। अल्लाह ताला आपकी रोजमर्रा मेहनतों को कबूल फरमाए, तादम हयात आपकी ऐसी खिदमत लेता रहे। अल्लाह ताला हम सब के इल्म में, जिंदगी में, माल व दौलत में, औला औलाद में बरकत नसीब फरमाए, आमीन। व आखिर में फिर एक मरतबा अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ हम सब को अल्लाह रब्बुल आलमीन दीन इस्लाम की कमाह को समझने उस पर अमल पैरा होने की तौफीक इनायत फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख अबू सईद, शेख अबू सईद प्लीज शुक्रिया अदा करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अल्लाह आप सबको खुश रखे। फ़ज़ीलत शेख अबू ज़ुबैर शब्बीर अहमद साहब, अल्लाह ताला आपकी इस काविश को, इस मेहनत को कबूल फरमाए। और अब वक्त काफ़ी हो चुका है, बगैर किसी ताखिर के मैं अपने मुकर्रर मेहमानों मुअज़्ज़ज़ मुकर्ररीन का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। अरे नबी सल्लल्लाहु अल्लाह ताला का फरमान है फ़ज़कुरून यज़कुरकुम वश्कुरून वला तकफुरून। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है मल्लम यश्कुरिन्नास लम यश्कुरिल्लाह। एक दूसरी रिवायत में हजरत अबू हुरैरा से मरवी है, आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मल्ला यश्कुरुन्नास ला यश्कुरुल्लाह। इस आयत करीमा और इन अहादीस के पेश नज़र हम तमाम जिद्दा दावा सेंटर हय्या सलामा मुमलकत सऊदी अरब की जानिब से हमारे मुकर्रर हजरात जिनमें सबसे पहले फजीलत शेख डॉक्टर मोहम्मद इलियास हफीज़ुल्लाह थे और फिर दूसरे मुकर्रर हमारे फजीलत शेख अबू ज़ुबैर शब्बीर अहमद उबरी हफीज़ुल्लाह थे, हम उन दोनों के बेहद मशकूर और ममनून हैं। उन्होंने हमारे इस दीनी कॉन्फ्रेंस के लिए अपना वक्त दिया और खूब तैयारी करके आए थे। इसके अलावा हमारे इस कॉन्फ्रेंस में जितने भी दीनी भाई और इस्लामी माँ बहनें शरीक रहें उनके भी हम शुक्रगुजार हैं। अल्लाह उनकी इस बैठक को, इस शिरकत को कबूल फरमाए। और जो हमारे दावा सेंटर के साथी कारकुन साथी हमारे साथ इस कार्य खैर में शरीक हैं, सबसे पहले अबू बिलाल मोहम्मद मुनीर खालिद हफीज़ुल्लाह का मैं शुक्रगुजार हूँ। फिर हमारे उनके बड़े फर्जंद बिलाल मुनीर खालिद का भी मैं शुक्रगुजार हूँ। और हमारे एक और मुखलिस साथी
ابو جمیل عبدالعلیم حفظ اللہ کا بھی میں شکر گزار ہوں. اس کے علاوہ جن علماء کرام نے دائیہ نے عظام نے ہمارے اس پروگرام کے لیے اچھے نیک مشورے دیے ان کا بھی میں شکر گزار ہوں. اللہ ان سب کو جزائے خیر دے اور آپ سب کو بھی جزائے خیر دے, آپ کی حاضری قبول فرما لے. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کا بہترین بدلہ دے. فجزاکم اللہ کل خیر واحسن اللہ الیکم ورفع اللہ شانکم وعز اللہ مقامکم وجعل اللہ عملکم هذا فی موازین حسناتکم ووفقکم اللہ لکل خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم آپ تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں, ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں. انشاءاللہ جدہ دعویٰ سینٹر حی اسلامہ کے منتظمین دنیا بھر سے چوٹی کے علماء علماء حق سے رابطہ کر کے آپ تک دین حق کا علم اور نور آپ تک پہنچاتے رہیں گے, اور انشاءاللہ اگلے شیڈول کا جلدی ہی اعلان کر دیا جائے گا. جزاکم اللہ خیر واحسن الجزا. اب جے ڈی سی آپریٹر کچھ کہنا چاہتے ہیں تو میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ اپنا جو کہنا چاہتے ہیں وہ بیان کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جو بھائی ہمارے دعویٰ سینٹر کے گروپس میں شامل ہونا چاہتے ہیں اور ہماری چیزوں میں ہمارے جو گروپس ہیں ان اور ویڈیوز جس میں ہم اپلوڈ کرتے ہیں اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو پلیز واٹس ایپ کا نمبر نوٹ کر لیجئے. تو میں لکھتا ہوں, میں بولتا ہوں, جو بھائی لکھنا چاہتے ہیں قلم پین اپنی قلم وغیرہ لے لیجئے. تو میں بولنا شروع کرتا ہوں تو لکھ لیجئے. ان میں سے بھی کسی بھی نمبر, یہ تین نمبر آپ کی اسکرین پر بھی دیے گئے ہیں, تو آپ ان میں سے کسی بھی نمبر پر میسج کر دیں تو وہ آپ کو انشاءاللہ دعویٰ سینٹر کے گروپ میں شامل کر دیں گے. تو میں نمبر بولتا ہوں +9665063673, +9665063673. دوسرا نمبر ہے +9665075584, +9665075584. تیسرا نمبر ہے +9665061285030. اور ہمارے فیس بک یوٹیوب اور انسٹاگرام کے پیج میں شامل ہونے کے لیے آپ سرچ میں جدہ دعویٰ سینٹر JEDDAWAHCENTER جدہ دعویٰ سینٹر JEDDAWAHCENTER جدہ دعویٰ سینٹر تو آپ ہمارے انشاءاللہ گروپس میں شامل ہو جائیں گے. میں دو سے تین منٹ کا وقفہ دوں گا آپ سب کو, جو نوٹ کرنا چاہتے ہیں نوٹ کر لیں, جو بھائیوں نے لکھ لیا ہے تو وہ میٹنگ لیو کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ اگلے ہفتے کی میٹنگ کا اناؤنس کر دیں گے گروپس میں, واٹس ایپ کے گروپ میں, تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے. جزاک اللہ خیر.
जी तो मैं मीटिंग का एंड करता हूँ, इंशाल्लाह अगली मीटिंग में मिलेंगे. सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक.